الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين قال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيها لأصحابه قال النبي صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويذه به آخرين قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يمس القرآن إلا طاهر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھنے جی اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه واجب الاحترام قابل صد علماء کرام عزیز دوستو بھائیو اور بزرگو الحمدللہ آپ کے اس گاؤں ملک مالا میں آپ کی اس جامعہ مسجد میں آپ حضرات سے پہلی مرتبہ مخاطب ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. میری اور آپ کی ملاقات کا ذریعہ اس مدرسے سے اور مسجد کے سرپرست مولانا غلام مرتضیٰ صاحب دامت برکاتہم العالیہ بنے ہیں. انہوں نے الحمدللہ پیار بھری دعوت دی, ہم الحمدللہ آپ کے پاس حاضر ہو گئے. ابھی آپ حضرات نے الحمدللہ پانچ افاظ الحمدللہ اس مدرسے سے جو تیار ہوئے ہیں, انہوں نے اختتامی قرآن کریم کی صورتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں. یہ بڑی سعادت کی بات ہے کہ پانچ بچوں نے الحمدللہ 30 قرآن کریم کے پارے اپنے سینے کے اندر محفوظ کر لیے ہیں. یہ بہت بڑی سعادت ہے الحمدللہ, دنیا کے اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی. اس لیے فرمایا جب قیامت کے روز ہوں گا اللہ پاک کے سامنے ساری مخلوق حاضر ہوگی, تو اس وقت میرے بھائیوں اس حافظ کی قدر و قیمت, اس کی عظمت کا, اس کے وقار کا, اس کا جو اللہ پاک کے یہاں مرتبہ ہے اس کا پتہ چلے گا کہ جب اللہ پاک کا محبوب فرماتا ہے کہ قیامت کے روز اللہ پاک فرمائیں گے, کیا فرمائیں گے, یقال للصاحب القرآن اقرا, صاحب قرآن سے کہا جائے گا کہ قرآن کریم پڑھ. کیسے پڑھ؟ جس طرح دنیا میں ورتل القرآن ترتیلا, ٹھہر ٹھہر کر پڑھتا تھا, ایسے قرآن کریم کی تلاوت کر. پھر وہ حافظ قرآن, قرآن کا ماہر جب قرآن کریم کی تلاوت کرے گا تو میرے بھائی ہر آیت پر اس کا درجہ بلند بھی ہوگا اور اس کی عزت بھی بڑھے گی, وقار بھی بڑھے گا, ساتھ ہی ساتھ میں اس کے عزیز و قارب ہوں گے, رشتہ دار ہوں گے, اس سے محبت کرنے والے ہوں گے, ان کو بھی اللہ کی طرف سے انعام ملیں گے. خصوصاً ماں باپ کو ملے گا کہ جنہوں نے محنت کی, بچے کو مدرسے میں بھیجا اور بچے نے آ کر الحمدللہ اپنے وقت کو ضائع نہیں کیا بلکہ پوری توجہ اور انہماک کے ساتھ, شوق کے ساتھ, جذبے کے ساتھ, ولولے کے ساتھ الحمدللہ اوقات کی حفاظت کرتے ہوئے قرآن کریم کو یاد کرنے کی کوشش کی. چار پانچ سال یا تین سال کے عرصے میں الحمدللہ جن بچوں کا حافظہ قوی ہے, کند ذہن نہیں ہے اور الحمدللہ محنت زیادہ کرتے ہیں, تو ایسے واقعات بھی ملتے ہیں کہ بچوں نے چار چار مہینے, پانچ پانچ مہینے میں الحمدللہ قرآن کریم کے حفظ کی تکمیل کی ہے. تو الحمدللہ یہ 30 پارے جو محفوظ ہوئے ہیں یہ روز قیامت بچہ پڑھے گا بھی اور ماں باپ کے لیے یہ فخر کا, افتخار کا ذریعہ بنیں گے. دعا
दुनिया में जो लोग इन लोगों से मोहब्बत करते हैं, कुरान पढ़ने वालों से, इनके लिए भी अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा एज़ाज़ होगा। इसलिए फरमाया कि हमें यहाँ थोड़ी सी इन लोगों की कदर करनी होगी, इनके साथ तआवुन करना होगा हर तरह का, इनसे मोहब्बत करनी होगी। आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से उलमा की तादाद भी बहुत, उफाज की तादाद भी बहुत, मदारिस दीनिया भी बहुत है, बहुत सारी अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिदें पाकिस्तान की हर हर गांव में, हर हर बस्ती में, हर हर करिए में, शहर में, सूबों में बनी पड़ी हैं। मगर अल्हम्दुलिल्लाह इतनी मेहनत करने के बावजूद उलमा अपना पूरा जोर लगा रहे हैं, मगर नतीजतन क्या है कि अवाम जो जिसको अवाम को उलमा साथ जोड़ना चाहते हैं, मस्जिद के करीब लाना चाहते हैं, कुरान की तरफ तवज्जो दिलाना चाहते हैं, अवाम टस से मस नहीं हो रही। उसकी बुनियादी वजह यह है मेरे भाई कि इस वक्त दुश्मन का बहुत बड़ा एक मंसूबा है जो कामयाब हो रहा है। दुश्मन ये चाहता है कि मुसलमानों को कुरान से दूर किया जाए, कुरान करीम की जो अजमत इनके दिलों में वो निकाली जाए। वक्तन फवक्तन कुरान करीम पर ऐसे रकीक तरह से हमले किए जाते हैं, खुफिया हमले भी, ऐलानिया हमले भी, मुसलमानों के दिल से कुरान की अजमत निकालने के लिए दुश्मन एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। मगर अल्हम्दुलिल्लाह ये कुरान करीम की अजमत है, कुरान आया ही था बुलंदियों के लिए, उरूज के लिए, कुरान आया था पैगाम इलाही बनकर। ये है अल्लाह पाक की तरफ से हिदायत का सरचश्मा, तो ये कुरान करीम ना मिटाए, ना इसे कोई मिटा सकता है, ना क्यामत तक मिटेगा। जिस तरह अल्लाह की जात ने बाकी रहना है, अल्लाह के दीन ने बाकी रहना है, कुरान ने बाकी रहना है, कुरान सुबह क्यामत की होगी उस वक्त तक बाकी रहेगा। हाँ, क्यामत के करीब कुरान करीम के नकूश उठा लिए जाएंगे, जब क्यामत के करीब का जमाना आएगा तो उस वक्त मेरे भाइयों ये तरतीब होगी कि रात को लोग सोएंगे, सुबह को उठेंगे, कुरान करीम खोलेंगे तो कुरान करीम के औराग तो होंगे मगर उन पर कुरान लिखा हुआ नहीं होगा। ये क्यामत के करीब होगा। उससे पहले दुश्मन जितना मर्जी ये जोर लगा रहे, कुरान करीम के बड़े बड़े नुस्खे उठाकर इतने ज्यादा कि दजला के अंदर फेंकने वाले ने ये समझा था कि हो सकता है कि ये कुरान करीम के नुस्खे हट जाएंगे तो मुसलमान कुरान पढ़ना छोड़ेंगे। मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से जितना जितना कुरान करीम वालों को, इस्लाम वालों को, दीन वालों को दबाया जा रहा है, कुरान के अल्लाह पाक ने इस्लाम के और मुसलमानों के अंदर ये लचक रखी है, जितना मुसलमानों से ज्यादतियां हो रही हैं उतना कुरान करीम की तालीमात फैल रही और फैलती रहेगी। आइए इंशाल्लाह मैं अपनी बात अपनी समेटने की कोशिश ऐसे करूंगा कि आपकी तवज्जो होगी। चंद बातें इंशाल्लाह मैं हालात हाजरा पर भी आपके सामने रखूंगा। कुरान करीम की मैंने चंद बातें इसलिए अर्ज कर दी हैं ताकि आपके दिलों में कम अज कम कुरान करीम पढ़ने वाले पढ़ाने वाले दोनों से जो मैंने हदीसें पढ़ी हैं मुख्तलिफ जगहों से, मुख्तलिफ हदीस की कुतब से, उसमें अल्लाह के महबूब ने बड़े फजाइल सुनाए। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा, फरमाया उससे बढ़कर अच्छा कोई हो नहीं सकता जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। अशराफ उम्मती हमलतुल कुरआन, मेरी उम्मत के इज्जत वाले लोग वो हैं जो कुरान करीम के हामिल हैं। इन्नल्लाह यरफ़ऊ बिहाज़ल किताब अक़वामा, फरमाया जो कौम इस कुरान करीम की इज्जत करती है, इसको अपने सामने रखती है, इसके अहकाम पर अमल करती है, अल्लाह उसको उरूज बुलंदी और वक़ार देते हैं, और जो कौम इसे पसे पुछ डालती है वो जलील और रुसवा होती है। वह आखरीन, फरमाया जो आखिर में लोग आए, जो जिन लोगों ने कुरान करीम से ताल्लुक तोड़ा उनके लिए फरमाया यज़हुबी आकरीन, वो जलील और रुसवा होंगे। साथ में अल्लाह के महबूब ने फरमाया इक़राहुल कुरआन, फरमाया कुरान करीम की तिलावत करा करो। फ़इन्नहु याति यौमल क़ियामत शफ़ियन लिअसाबी, ये अपने पढ़ने वाले की क़यामत के रोज़ अल्लाह के यहाँ से शिफात करवाएगा। फिर एक जगह अल्लाह के महबूब फरमाते ला यमस्सुहुल कुरआन इल्ला ताहिरुन, फरमाया कुरान करीम को पाक होकर हाथ लगाया करो, पलीत आदमी, बेवजू आदमी, नजस आदमी, जुम्बी आदमी, हैज नफाज वाली औरत इसको हाथ नहीं लगा सकती। चार फिक्का जो हम्बली हो, मालकी हो, शाफी हो, जितने मसलक हैं उनके नजदीक तमाम उलमा ने लिखा है कि बेवजू या इस तरह वो आदमी जो जुम्बी आदमी है, पलीती की हालत में है, मर्द हो औरत हो, वो कुरान करीम को छू नहीं सकता। अल्लाह के महबूब भी फरमाते ला यमस्सुल कुरान इल्ला ताहिरुन, और कुरान करीम में भी अल्लाह पाक फरमाते ला यमस्सु इल्ला मुतहरून तंजील मिन रब, ये जो किताब उतरी है अल्लाह की तरफ से, ये पाक किताब, इसको पाक लोगों को चाहिए कि पाक होकर इसको हाथ लगाएं। तो मुझे और आपको भी तिलावत से पहले आदाब की भी रियायत रखनी चाहिए, तिलावत करने से कबल खुशबू लगा लेनी चाहिए, बावजू होना चाहिए, बा अदब होकर कुरान करीम को चूम कर सीने से लगाकर इसके एक एक लफ्ज़ पे गौर करके। कुरान कहता है अफला यतदब्बरून अल-कुरआन अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा, कुरान करीम पे गौर क्यों नहीं करते, तदब्बर क्यों नहीं करते कि कुरान आया ही तदब्बर के लिए था। और कुरान की अजमत में अल्लाह पाक ने यूं कुरान करीम में फरमाया लौ अनज़लना हाज़ल कुरआन अला जबलिन लरअयतहु खाशियन मुतसद्दियन मिन खशियतिल्लाह,
اللہ اگر اس قرآن کو ہم کسی پہاڑ پر اتار دیتے تو مخاطب تو دیکھتا کہ قرآن کی عظمت ہیبت جلال اتنا تھا کہ یہ پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتے، مگر یہ قرآن آج میں اور آپ پڑھتے ہیں تو ہمیں پڑھنے میں دقت نہیں۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، اللہ پاک نے آسان بھی ہمارے لیے کر لیا، حفظ کرو، ناظرہ پڑھو، قرآن کریم کی تلاوت کرو، فَاقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، جتنا آسان سمجھو تمہیں پڑھنے کی گنجائش۔ اب میں آتا ہوں موضوع کی طرف۔ قرآن کریم میں اللہ پاک نے جو میں نے آپ کے سامنے ابتدائی سورۃ بقرہ کی آیت پڑھی، اللہ فرماتے ہیں الف لام میم، یہ حروف مقطعات میں سے علماء جانتے ہیں، حروف مقطعات کہتے ہیں کٹے ہوئے ایک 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 کر کے، الف لام میم یہ الگ الگ کر کے پڑھے جاتے ہیں۔ اب اس کا معنی کیا ہے؟ اللہ عالم بمرادی، اللہ ہی جانتا ہے کہ اس کا معنی کیا ہے، اللہ جانے، اللہ کا رسول، ہمیں نہیں بتایا گیا، ہمیں کھوج کرید کرنے کا حکم بھی نہیں ہے، ہمیں یہ حکم ملا ہے کہ قرآن کریم کے اندر جو محکمات ہیں ان پر عمل کرو، متشابہات کو چھوڑ دو۔ اب ہم نے یہ غور کرنا ہے کہ آگے اللہ فرماتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یہ لا ریب کتاب ہے، اس کو اللہ پاک نے اتارا ہے، لا ریب، اس میں کوئی شک شبہ نہیں، لا ریب۔ اب سوال یہاں یہ ہوگا کہ جب یہ لا ریب کتاب ہے، اللہ پاک پہ آنا اسے کوئی شک ہے ہی نہیں، اللہ پہ آنا شک نہیں، مگر دنیا نے کتنے انسان ان جڑے اس کتاب شک پہ کرنے، جڑے لوگ اس کتاب پڑھنے بھی شک بھی کرنے، اللہ پہ آنا اس قرآن کوئی شک نہیں، یہودی شک پہ کرنا، عیسائی شک پہ کرنا، ہندو شک پہ کرنا، مجوسی شک پہ کرنا، شیعہ شک پہ کرنا، قادیانی شک پہ کرنا، یہ ساری قومیں شک کرنی ہیں، اللہ اللہ لا ریب فی، اس نے اندر شک کوئی نہیں، مگر اس تو باوجود شک پہ ہونا، یہ کیوں شک ہونا؟ فرمایا قرآن تو کوئی شک نہیں، قرآن لا ریب کتاب ہے، قرآن نے اندر کوئی کجی نہیں، ٹیڑا پن نہیں، مگر یہ جنہ لوکاں نے دماغ نے اندر ٹیڑا پن ہے، جنہ لوکاں نے دماغ نے اندر ٹیڑا پن ہے، دماغ نے اندر فتورون، جنہوں نے دل کالین اندروں پورے پورے ابلیس ہون، ابلیس پڑھنے والا قرآن نے اندر کیڑے کڈنے کی کوشش کرنا، باقی قرآن جڑا صاف ہو کر پڑھنا، دلوں صحیح ہو کے پڑھنا، اندروں کالا نہیں، سینہ جڑا اس نہ صاف ہے، او قرآن پڑھ سی تا قرآن اس سے راہ کھول سی۔ اس وقت مسئلہ ہی ہوئے دنیا نے کافر قرآن تے اعتراض کرنے، قرآن جی ہی کیوں لکھیا، قرآن جی ہی کیوں لکھیا، قرآن جی ہی کیوں لکھیا، ہر ہر کام نے اندر اللہ پاک نی حکمت ہے، ہر ہر آیت جی حکمت ہے، ای قرآن اللہ نہ اللہ ریب ہے، اس نے اندر کوئی شک نہیں، ای کس واسے ہدی للمتقین، جڑا متقی ہو سی اسا ہی کتاب راہ دستی، ورنہ دنیا نے کتنے کافرون، کتنے عیسائین، کتنے یہودین جڑے قرآن پڑھنے، پڑھنے تو بعد قرآن کریم نے تو غور بھی کرنے، کیوں غور کرنے؟ اس واسطے کہ قرآن نے اندر کوئی یہ چیزاں کڈا جڑے اعتراضات کہ نہیں کہ مسلمانہ کل ونجا، ایک گل درمیان سنانا نے کہ ساڑے اقابرین جڑے گزرے، بزرگ گزرے، اللہ والے گزرے، اللہ پاک انہاں حافظہ بھی دیتی ہے، زیانت بھی دیتی ہے، علم بھی دیتی ہے، الحمدللہ انہوں نے زندگی نے اندر تقوی آیا، اور تقوی ایک ایجی چیز ہے کہ انشاءاللہ جس نے زندگی تقوی ہو سی اس نے اللہ پاک پریشان نہیں کرنا، اس نے کول ظاہری طور تے لباس چنگا نہ ہو سی، پگڑی ہو سکنا کمزور ہو سی، ہو سکنا کہ باڈی کمزور ہوے، ہو سکنا کہ پیسہ پائی نہ ہو سی، ویکھنے والے اے جا ویکھا کہ ایک بزرگ گزرن تاریخ نے اندر جساں دنیا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ آنی، ظاہری کوئی جبہ دستار نہیں، کوئی زیادہ اچھا لباس نہیں، کمزور مسلمان ہے، مگر علم نے سمندر ہے، جبل استقامت ہے، اللہ پاک سمندر جیسا وسیع علم دیتی ہے، ذہانت دیتی ہے، ایک کافر آیا گورا کافر، کافرانی بھی بہت ساری قسمان، کوئی گورے کافر ہوں، کوئی کالے کافر ہوں، گورا کافر آیا، انگریز آیا، عیسائی آیا، اس ایک سوال کیتا، اس سوال ای کیتا کہ مولی صاحب ای دسو قرآن کس تے اترا، قرآن کس تے اترا؟ قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کا قرآن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذات تے اترا، اس آقائی تا مننے ہو مننے ہاں، قرآن کتاب جڑی مسلمانہ کو لئی تو سنے نبی دے اتری ہے، بالکل میں عیسائی ہاں، میں عیسیٰ علیہ السلام مننا، تو سنے نبیاں میں نہیں مننا، اور میرا سوال ہے کہ کتاب تو سنے نبی دے اتری ہے، اس قرآن کریم نے اندر صورتہ کتنی ہیں، 114 جی، کیڑیا کیڑیا صورتہ، صورتہ گھڑ کے دسیاں نے، اور سوال ہی پیدا آیا کہ اس نے اندر ایک صورت مریم بھی ہے، جی صورت مریم ہے جی، یہ مریم ہائی کون؟ سوال کرنا عیسائی، مریم ہائی کون؟ تا
तो जवाब बुजुर्ग देने के हजरत ईसा अलैहि सलाम नी मां आई। अच्छा ईसा अलैहि सलाम नी अगर मां आई तो वह तो मेरा नबी है, तो सने कुरान ने अंदर मेरे नबी नी माऊ ना तस्करा, मेरे नबी ना तस्करा, मेरे नबी नी वालदा मरियम ने ना इनी सूरत। ई दसो जिस नबी ते कुरान उतरा उसनी वालदा आमना ने ना इनी सूरत कुरान च क्यों नहीं? गल समझ आई ने? सवाल है, एतराज है काफुर ना। की एतराज है? कि भाई ईसाई है, और एतराज पर करना कि मेरे नबी नी माऊ ना तस्करा कुरान च मौजूद है, मेरे नबी नी वालदा ना तस्करा कुरान च मौजूद है। तुसनी वालदा ना तस्करा कुरान च नहीं, तुसने नबी नी वालदा ना तस्करा नहीं, ये सवाल है। और इस टाइम तुसा ते कदे कोई ईसाई सवाल कर दे वे ते तुसा कोल कोई जवाब है इस ना? तुसा ते सवाल कर दे हो मुसलमानो, तुसा कोल कोई ईसाई पूछे तुसी की जवाब दे सो? अपने नबी ना ना ता आना ने, नबी ने वालदा ना आना ने, वालद ना आना ने, दादे ना आना, ई दा पता ने कि अल्लाह ने महबूब नी वालदा ना आमिना आया, आमिना ने ना ही नहीं सूरत कुरान इच नहीं, मरियम ने ना ही नहीं सूरत है, मरियम ईसा ने सलाम नी वालदा, आमना मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नी वालदा। कुरान साढ़े नबी दे उतरा, मुसलमान इस कुरान आ पढ़ने। और सवाल हो गया, सवाल ना जवाब देने वाले कह जा देता उस आका सवाल तू करने वाले बेत जवाब मेरे को खड़। कुरान च मरियम अलैहि सलाम ना तस्करा होया क्या हुए? जवाब पे देने कि मरियम एक पाक दामन पाक पवित्र औरत आई, पाक दामन मासूम औरत आई। उस जिस वक्त अल्लाह एक मौजज़े ने तौर ते ईसा अलैहि सलाम पैदा किया, जिब्रील अलैहि सलाम आए, हजरत मरियम अलैहि सलाम ने बावन अंदर फूक मारी, हजरत ईसा अलैहि सलाम बतौरे मौजज़ा पैदा होए, बिन बाप पैदा होए। जिस वक्त बच्चियां के इनके कौम को आई है मरियम अलैहि सलाम, कौम ने लोका इनकार कर देता कि मरियम तेरा तो अब्बा भी ऐजा नहीं आया, तेरा तो पिरा भी गलत नहीं आया, तेरी तो मां भी गलत नहीं आई, मरियम ही कितों बच्चा कहने के आई है? तो तविया ही नहीं कीता, शादी बगैर बच्चा आया किधरों है? यहूदियां हजरत मरियम अलैहि सलाम ते नाऊज़ु बिल्लाह ज़िना नी तोहमत लाई, अपनी कौम मुखालफ हो गई, मनने वाले मुखालफ हो गए। कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह ने जवाब देने ईसाइया के तेरे नबी नी मां ते तोहमत लगी है, मेरे मोहम्मद ने कुरान आड़ के सफाई दी है कि मरियम पाक है, साफ है। जब मेरे नबी नी मां आमना ते तोहमत लगी नहीं तो कुरान ना किस तरह के नया? गल समझ आई ने? तोहमत लाई ईसाई, तोहमत लाई यहूदी, अल्लाह ना कुरान आड़ के सफाई देना। यहूदियो तुसी गलत हो, ईसाईओ तुसी गलत हो, मरियम पाक दामन है। मैं गल इस से की थी कि अल्हम्दुलिल्लाह असन उन्हें लोकर अल ताल्लुक है कि जिन्हें दुनिया कुफरा अल्हम्दुलिल्लाह लोए ने चले चबाएं, और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया कुफरा होने तक लोए ने चले पर चबवाने। एक काफुर जड़े ने यकीन करो मत तुसी आखो कि काफुर हुक्मराना को डरने, अल्लाह की कसम है एक पहली ने सिरे ने बराबर भी हुक्मराना को काफुर नहीं डरने ने। दुनिया ना कोई भी काफुर होसी ने, वो किसी मुल्क ना काफुर होसी ने। अगर काफुर किसी को इस वक्त को डरना ने, मदरसे वाले को डरना ने, मसीती वाले को डरना ने, पगड़ी वाले को डरना ने, दाढ़ी वाले को डरना ने, मैं वक्त का जड़ा छोजना वड्डा हो सके। दरखास्त की थी कि तुसी सिर्फ दो महीने ना टाइम दो अपनी फौजा कि हर फौजी मुसलमान पाक फौज तो वैसे ही नाम है, पाक फौज ने वैसे ही कर नाम है, पाक फौज वैसे ही लड़ना जान लिए। मगर इतना करो कि अपने हर फौजियां आग छोड़ो, अगर बुढ़ा या जवान है उसका हुक्म चाहते हो तुसी कि मैं बतौरे लीडर, मैं बतौरे लीडर आना के हर फौजी दाढ़ी रख के ने। मैं आका सिर्फ फौज साड़ी फौज, गड्डियां गश करने वाली फौज, बॉर्डर से लड़ने वाली फौज, बेरी बरी फौज, एयरफोर्स जितनी फौज ने किस्मान, अगर ये सिर्फ दाढ़िया रख के ना, अल्लाह की कसम में कुफर अपनी मौत आपे मर वैसी ने, कुफर मर वैसी, कुफर दाढ़ी पगड़ियां बर्दाश्त नहीं करना ने। वो फौज कुछ दाढ़ी वाला होवे ऊसा चंगा नहीं लगना, वो मस्जिद आने वाला मुसलमान होवे ऊ चंगा नहीं लगना, वो रेलवे ने महकमे चोवे ऊ चंगा नहीं लगना, वो अगर जहाज चलाने वाला कैप्टन होवे ऊ चंगा नहीं लगना। उना नफरत उना पत्ता ई दाढ़ी पगड़ी साडा मुकाबला कर सी। इस वास्ते दुनिया का कुफर पे जोर लाना कि मुसलमाना ने अंदरों ई दाढ़ी वाला काम खत्म कराओ, पगड़ी खत्म कराओ,
अगर मुसलमान दाढ़ी मुन्ने ते आ गया, पगड़ी ला छुड़ी, नबी ने तरीके तो हट गया, फिर बाद इन्ना जड़ा ना मफलूज करने ना तरीका ही वे। हुण दाढ़िया वाले नी नफरत दिल च बिठाओ ने, दाढ़ी वाले नी नफरत। इस तो मोटी जी गल दस ने, सारे नैट शैट तो वैसने ही हो, नैट नमा ना पता नहीं नैट किसान है, इंटरनैट इंटरनैट नमा ना तुसा दसना, इंटरनैट आसान मन ने, इंटर आखने ने पता ही किसान जी दाखिल होना, इंटर इंट्री समझो ना, इंटर माना दाखिल होना, नैट आने जालिया, इंटर माना इंटर दाखिल हुआ, नैट माना जाल, यानी जाले च वड़ गया, तो जरा जाले च वड़ गया एक हारी मच्छी जाले च वड़वाजे तो फिर वो शिकारी नहीं हवाले, चूहा जाले च वड़वाजे, किसी जगह च वड़वाजे, जड़ी चीज जाले ने अंदर चली वैनी है वो किसी ने हाथ से उसने डोर होनी है। कुफर इंटरनैट ईजाद किया कि इन्ना मैं अपने जाले च फसावा और उधर बह के दुनिया ना दुश्मन मुसलमाना ने मुखालबत ने अंदर आए रोत इंटर तहत तुसी वेखो बेहयाई फहाशी और यानी कितनी है। मैं ना आनू ना कि तुसी कदे फोन ने वेच पैसे पाने ने ना, ते पाने तो बाद मैं आका चेक करने ने, कार्ड चेक करो या बैलेंस चेक करो या केड़ी चीज, मैं आका वो कुड़ी ही बोलनी है, ये जाकुत क्यों नहीं बोलने जी, ये कदे गौर किया ने, किसी ने फोन जाए कुछ जाकुत बोलना हो, हाँ जी जाकुत पे गल करना हो। अजकल तो ए जे जाकुत हो गए ने जिन्हें कुड़िया बनने का शौक है, किसी पसाणा होना तो कुड़ी बन के अगलिया फोन करके उस को पैसे कटने, ये वड्डे बेहया ने, वड्डे बेगैरत ने, ए जे बेगैरत तुसा जान इतना मिल सुन, अल्लाह ने महबूब लालत की उस मड़द ते, जड़ा मड़द हो के कुड़िया दी आवाजा कढ़े, कुड़िया दी शक्ल बढ़ावे, कुड़िया दी टोर टुरे, मड़द हो के अज लोगों पसाणे से लोग किस तरह हरकत करने, फोन ने उत्ते बैलेंस मंगाने से अगले आदमियां जलील भी करने, पैसे भी कटते, और फिर जिस वक्त कुछ सुनना अजकल तो भाई लोग ऐजा बेहूदा कलाम पे करने नैट ने जरिए तुम वैक्य नो, बल्कि मैं ना आना उस तो वड्डा बेहया कौन असी और बेगैरत के जड़ी अपनी त्रिमतियां अपनी जवान त्यूआ अपनी भेड़ूआ पर नैट से आन के पर बढ़ाना कलेप ते फिर नैट से चलना, वेखो मेरी बेबे है जी ने, मेरा लाला है जी ने, मेरी भैन है जी ने, मेरे घर वाली है जी ने, इतने रोटी पर पकानी है, उत्थे ही पे करनी है, ये हयादार लोगों का काम है या बेहयावा ना, तुम दसो हयादार आदमी अपनी बच्ची से अपनी बीवी से अपनी हमशीरा से गैर नी नजर नहीं पाउण देना, ई बेगैरत ते बेहया तबका क्यों जी, मां भैन क्यों नेट ते आ गई है, वजह ई वे के ना पैसे लोड़ होन, ई पैसे से माऊ नी इज्जत नी लाम कर सुन, ई पैसे से भैनू नी इज्जत नी लाम कर सुन, ई पैसे से त्यू नी इज्जत नी लाम कर सुन, अगर वो बेपरदा होनी तो होवे, इना पैसा लोड़े पैसा, इन्हों का पैसा ही प्यू है, इन्हों का पैसा ही मां वे, पैसा ही इन्हों का जरा ईमान है, तो मुसलमान पर जलील होना। मां भी कई लोगों मशरे दिता उस्ताद जी यूट्यूब से चैनल बनाओ बड़े पैसे मिल सोने, यूट्यूब से चैनल बनाओ, मैं आखा मैं मिट्टी नहीं चटना पर रोटी खाना अल्हम्दुलिल्लाह, ते अल्लाह की यही दुआ करना कि अल्लाह रोटी खुलाना रहसी इंशाल्लाह, अल्लाह पाक को ध्यान ना हो कि मैं चैनल बनावा तो चैनल उत्तर पैसे, मैं कई दिनदार भी मछर वो जी उस ताजी बहुत सारे पैसे ने दे, पैसे भी नहीं ने वो अमरीकी डालर आने ने, अमरीकी डालर आ बड़े पावर आने, उन्हें मैंने नहीं व्डे व्डे हला के रखा अमरीकी डालर, पैसे आसो ने पैसे कमाओ, मैं आका अल्लाह ना करे कि मैं दीन ना डाकू बनवा जा, मैं इस नजरिए अपनी वीडियो चाड़ा अपने बयान चाड़ा और लोका सुनावा कि लोग मां ज्यादा वैक्सीन से मां पैसा मिलसी, हर आदमी यही तरीका कार रखे ने, और मैं उलमा नहीं खिदमत गुजारिश कर सा कि गुजिश्ता गुजिश्ता मां ना बैयनात रिसाला जरा बिनौरी टाउन चो आना उसना मुताला उलमा करके पुछके उलमा, अगर किसी को ले नहीं तो इंशाल्लाह इंटरनेट ने जरिए वेख के बैयनात रिसाले यूट्यूब की कमाई ने बारे जो उलमा की लिखा ने बस पढ़ के फिर उस तो बाद अगला जिसना मातले कुमाना करना, क्योंकि इतने लोगों सूद को डाक किसी आग के सूद खाना इतना वड्डा गुनाह वा, अल्लाह ने महबूब फरमाया कि अपनी माऊ नाल जिना करने ने बराबर आ, फिर उस तो बावजूद भी मुसलमान इतना बेगैरत हो गया कि मुसलमान आ कने ते जू नहीं लड़नी, इतनी कोई वहीद सुनने तो बावजूद भी अल्लाह ने महबूब आग छुड़ा के जरा शराब पीसी उस अल्लाह पाक जहन्नमी जनानिया और जहन्नमी मर्दरा खून और पीप और गंदगी पिलासी, फिर भी मुसलमान बाद नहीं आना। अल्लाह ने रसूल जुए वाले ने बारे फरमा कर कि जरा जुआ खेडसी उसना ही गुनावे, जड़ी औरत करो बेपरत निकल सी उस ते अल्लाह नी लानो तो सी, अल्लाह ने रसूल नी लानो तो सी, फरिश्ता नी लानो तो सी। आज नी मेरी मुसलमान माऊ भेणू नी समझी पे गल नहीं पैनी, मुसलमान मरुद केड़ा वेला असी मुसलमानो असा कुछ समझा चलो कि कोई ऐसा वक्त आसी कि मुसलमान इंसान बनने की कोशिश कर सी। शेख अहमद लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह ने कि हर आदमी
फरमानों ने कि हर चीज बनना आसान है मगर इंसान बनना मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल है, क्योंकि इंसान ने कुरान को पूछो तो अल्लाह वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, इंसान तो अल्लाह अपनी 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 इबादत से पैदा किए आ, अपनी ताबेदारी से पैदा किए आ। अज केड़ा मुसलमान है जरा अल्लाह पाक की ताबेदारी करना, सिर्फ मस्जिद के पांच टाइम नमाज पढ़ने वाला आदमी मुसलमान नहीं, सिर्फ कुरान की तिलावत करने वाला मुसलमान नहीं, कुरान अल्लाह या अय्युहल लजीन आमनु दखुलु फिस्सिल्म काफा वला तत्तबिउ खुतुवात शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। मुसलमानों पूरे इस्लाम में जाओ, पूरे इस्लाम में उठाओ किताबा, मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब पूरे इस्लाम की तशरीह की है, इस्लाम पूरा किस नाम है, पूरा इस्लाम इस चीज का नाम नहीं कि सिर्फ नमाज पढ़ गिरो, नहीं, अखलाकियात भी, इबादात भी, अकायद भी, मईशत भी, माशरत भी, इस सारा दीन ने आज दीन के नाम नमाज पढ़ते पट्टी दबा, नमाज पढ़ते भैड़ू ना हक मार, नमाज पढ़ते गुआढ़ियां तंग कर, नहीं मेरा पिरा ही मुसलमानी नहीं आ। मुसलमानी कुरान को पूछे, कुरान किस चीज ने मुसलमानी पे दसना, अल्लाह ने महबूब ने मजलिस आनंद दियाती लोग कालतिल आराब आमन्ना, असि मुसलमान आ मोमिन आ, कुरान आकर नहीं, मुसलमान अल्लाह नहीं हो, मोमिन नहीं हो, सिर्फ कलमा पढ़ने वाला मुसलमान नहीं होना आदमी, अलिफ लाम मीम अहसिब अन्नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। अल्लाह पाक ने महबूब ने सहाबी आए, अल्लाह ने रसूल आलात आ गए, मता नसरुल्ला, किसे ने अल्लाह की मदद आसी, दुश्मन पैसा मारना, दुश्मन रोजाना उठना तो साढ़े इतिहास सीधे किते तकलीफा बर्दाश्त करने, तो अपनी रेत ऐसा लटा छोड़ ला, इतना दुख से कि साहबा बोले ते अल्लाह पाक ने महबूबा का साहबा सबर करो, इस बिरू सबर करो, तो सब तो पहले जड़े लोग गुजरे जिन्हें कलमा पड़िया मुसलमान होए, उन्हें जीना खिला के लोही ने कंगे उन्होंने जिसमें फेरिया गई, उन्हें जमीन ने अंदर दब के तो उन्होंने गिचिया लाइया गई, फिर भी अपने इस्लाम से अपने ईमान से अपने दीन से पक्के आए, सबर करो, इतने जल्दी नहीं। अलिफ लाम मीम हसेवन्नास, क्या गुमान कर रखा है लोगों ने कि सिर्फ मन्ना सिर्फ कलमा पढ़ गया जान छुट्टे सी, दीन नाल मजाक आज मुसलमान पे करना, काफर तो है ही काफर है, हो तो है ही बदफितरत, तो होता है ही अल्लाह पाक ने दुश्मन, अल्लाह ने रसूल ने दुश्मन, कुरान ने दुश्मन, असी तो मुसलमान हाँ, मेरे घर में अंदर आज तक क्यों इस्लाम दाखिल नहीं होया, आज तक मैं क्यों अपनी बीवियां अपनी बच्चियां अपनी माऊआ इस्लाम क्यों नहीं दसा, अपनी भेड़ुआ क्यों मैं इस्लाम नहीं सिखाया, आज खाली अपनी नमाज नहीं फिक्र, उस कार लड़ाइयां तो होनिया, रोटियां अच्छा हुआ तो लोग लड़ने न पाए, दीन ऐसे कोई नहीं लड़ना, नमाज ऐसे कोई नहीं लड़ना, आज पुत्र को ऐसा कोई खुफा नहीं कि मेरा पुत्र नमाज नहीं, ऐ कोई खुफा नहीं कि मेरा पुत्र बदमाशा ना पहना, लुच्चे ना फंगे ना बनना, बेगैरता दे बेहयावा ना पहना, जिन्होंने सुबह शाम काम पराइया मावा भैणा वेखड़िया उन्होंने पहना, मेरा पुत्र किसी गम है किसी दुख लगा, ये गल जिसल करो तो फिर मत्थे 28 नहीं 35 बजने जी मेरा पिरा, असी आने असा तकरीर, मेरे को और कोई फलसफा नहीं और कोई तकरीर नहीं, यही मेरी तकरीर जी मैं करना हर जगह कि मुसलमानों आज तुसी की करने हो, इस्लाम नाल तुसा की बनागे था, अल्लाह ने महबूब फरमाया इन मिन अशरात अस्सा, एक टाइम असी क्या मुंदिया निशानियां दसिया गई कि हो सी, फरमाया वो यरफुल इल्म वो युकबिजुल इल्म, इल्म चाहे वैसी इल्म खतक की तरह सी, उस वक्त की हो सी, फरमाया कि जाहिल लोग जहालत आम हो वैसी, और जालुत ने निशानियां की दसियन, फरमाया वो युज़हिरु ज़िना, ज़िना आम होवेसी, हाँ जी, वो युशरिबुल ख़म्र, शराबा लोक आम पीसन, फरमाया वो तक्सिरु निसा, औरता ज्यादा होवेसन, वो युकिल्लु रिजाल, मर्द कटवेसन, ये क़यामत की निशानियां अल्लाह ने रसूल पे दस के वैनन कि एक वक्त ऐजा हसी कि लोग ने अंदर औरता आम होवे सोन, एक करे ने अंदर मड़ो ते 50 जनानियां हो सोन, या 50 जनानियां ते एक मड़ो दोसी, इतनी इतना इतना फर्क आसी, यानी गाली वे कि जनानिया ना दौर हो सी, किस ना दौर हो सी, जनानिया ना दौर हो सी, जड़े मड़ो तो हसुन वो मड़ो घट ही हो सुन, मर्द नहीं भी शक्ल मर्द नहीं होती तो हसुन जनानिया हो सुन की जी, जनानिया मर्द नहीं भी काम है जी हो सुन के हर कमे ने बेच जड़ा काम अल्लाह रसूल मड़ो ने जिम्मे लाया वो मड़ो करे, वो त्रिमती ने बस सिग्नल आवे जले त्रिमती ने हुकूक सू पूरे करे, त्रिमती ने हक जले सू पूरा करे, शरीयत आनी ना नफका देना वाजिब है तो देवेस, सकूनत उसा मकान ठिकाना देना जरूरी है देवेस, सर्दी गर्मी ने कपड़े देने जरूरी देवेस, ये मर्द ने जिम्मेदार दिए, वो बेहया और बेगैरत मर्द है जड़ा औरत दर दर ने तो फिराना पाया, उसने हक के अपनी त्रिमतियां रखे भावे खून बेचना पैवेस, वो मर्द ने हुकूक मर्द पूरे कर सी,
और औरत ना हक की वे औरत की करे औरत आखस कि तू पर्दे च रहे। मैं उलमा को पूछता तुसी कदे नहीं समझो मस्तूरात नमाना पढ़ता है या नहीं जी, औरत नमाना पढ़ता है या नहीं, औरत माना पढ़ता मस्तूरात माना पढ़ता। अज पढ़ता किधर गया, इतों निकल के वैकनो तुसी पूरे तो जड़ा मशहूर इलाका भाई दीनदारा ना उथे की पे होना, हर घर ने अंदर मर्जी चलनी है भाई, मर्द नहीं कमाई पे कौन करना बड़ो कमाइया करके मैं आना ते मर्जी जड़ा काम नहीं सबर करो जी ही करके ना बिल्कुल औरत नाल मशवरा कर। मैं भी करना मैं भी मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी भी अल्हम्दुलिल्लाह घर ने अंदर औरत है, मैं भी बीवी वाला अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी भी औलाद है, मेरी भी बहन है, मेरी भी माँ है अल्हम्दुलिल्लाह, मेरिया भी बच्चियां हैं। मगर ए जी जिंदगी गुजारनी कि हर काम ने अंदर औरत इतनी खुली छोट चाह दी ने तो तुसी आपे की बा करने हो तुसी कित फिर रोड़ा ततार होवे ना जी आदमी कि अपनी कोशिश करया तो फिर क्या अज रोना पे ओ मुसलमान रोना। हालात चंगे नहीं, हालात चंगे नहीं, क्यों चंगे नहीं कि मुसलमान बेगैरती नी चादर ओढ़ गई दी है, मुसलमान वेखना करने में गुनाह होना अपनी मर्जी से नहीं चलनी। ये नहीं चेक करना कि मोबाइल की वे, ये नहीं चेक करना कि मेरा पुत्र राती की पर लेफन विच बैठने, आज मेरा पुत्र किस नाल बैठे किधर रोटी खाने गया राती किस टाइम करे मुड़ के आया, कोई परवाह किसी नहीं, बस जिंदगी जी पांच पांच पुत्रन ते बुढ़िया मावन या अखे जो आठ रुपए ने कोल लेन, छे छे पुत्रन ते बुढ़े प्याओ मजूरिया करो, और मैं आना हूं पुत्र मर वंजे डूब के मर वंजे पुत्र की जिसने चिट्टी दाढ़ी वाला प्याओ ते रंबा चलाना प्या वो मर वंजे उस जालो में पुत्र के जेड़े ने चला और पांच पांच ते चार चार जवान पुत्र हो ते प्याओ होटला ते काम करो प्याओ रेडिया लावन की मर क्यों नहीं गए पुत्र। आज पुत्र विवाह करना तो सेट तो होना आना अम्मी तू जान निका पुत्र जाने निका पिरा जाने निका आना तू जान एक टाइम आना मावा रोटा से पीक पे मंगनियन और बुढ़िए क्यों पे मंगनी है पंजा पुत्र नहीं मावा पंजा ना पंजा करो कट देता। आज वेखो मुसलमान ने हालात ये काफरा ना काम में आप वो बुढ़े माओ पिओ और ढा से छोड़ के आने के जुदुर मरो खपो क्योंकि उन्होंने माँ प्यो है ही कोई नहीं, उन्हें तो पता नहीं मेरा प्यो कौन है, किसी आका ये प्यो तो प्यो बना के देना, उन्होंने तो प्यो है ही नहीं, उन्होंने तो माऊ ने नहीं पता, असल तो मुसलमान आ मां तो दसा क्या आई मेरी माँ वे इस मेरे नाल कुर्बानी दीती है 14 साल की उम्र मेरा प्यो मोया इस मेरी माऊ मां संभाला इस मेरे घरों सरद ने इंतजाम किया इस मेरे कपड़े ना मेरे जूते ने इंतजाम किया इस मेरी शादी से मेरी बीवी ने इंतखाब किया इस मेरी शादी कराइए मेरे बच्चे की पैदाइश मेरी माँ नाल है हर गमे खुशी मेरी माँ नाल अज वो माँ पर रोनी है बेगैरत पुत्र पर तमाशे बहने अज मावा कुटने वाले पुत्र तुसी वेखो कई पुत्र ने जिन्हें मावा कुटने जी कई कि मैं ता भैनों ने मेरे को मावा आईया जड़िया नहीं आईया तो उन्होंने नेट से वेख करो वजह की होइए मुसलमान कुरान नाल मजाक किया कुरानी अहकाम तो हट गया कुरान इज नहीं पढ़ा सकता रब्बुक अल्लाह ताबुदु इल्ला इय्याहु बिल वालिदैन इहसाना ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि हुस्ना अल्लाह पाक कुरान च आखा के माऊ पिओ नाल अच्छा सलूक करो अच्छा सलूक करो उफ्फिल लकुमा इन्हां दे सामने उफ भी ना करो अच्छी गल इन्हां नाल करो। अज मां प्यो पे रोने बुढ़ा प्यो पे रोना बुढ़ी मां पे रोनी है भरा पे रोने भैणा पे किसी को खफा भरा सके जी किसी दुनिया नहीं खातर कुरान को जिसने पूछो तो कुरान दसी नहीं कि वह भी तो है ना जिन्हें अपना भी भरावान ने जिम्मे लाते हैं अपन चीजा भी दुनिया चाहती है मां कुछ नहीं लौड़ जी मां कुछ नहीं लौड़ अज बिराना मां तो लौड़ है कद इंतखाब होवे ना एक पिरा के मैं माऊ नी खिदमत करना दुई पिराऊ आके तू तिरंगा लौड़ू आना हा तिरंगा मां जा दे तिरंगा मैं सुभाल सा तिरंगा समझो पट्टिया हां पट्टिया तिरंगा ही ने ना ये तिरंगा ना हो नहीं कुत्ते किस तो लड़ने तिरंगे तो तिरंगे मूह सारे पाने इधे चले पे पिराग ये तिरंगा मैं नहीं आना अ दुनिया जीफा अल्लाह ने रसूल आखा मुर्दार ने हां जी वतालिबूहा किलाबुन इसने पीछे दौड़ने वाले पुल किलो लमा करो इसने पीछे दौड़ने वाले कौन दुनिया जरूरत ने तय साहबा की दिया जरूरत खत्म हुई दुनिया लत मार दी थी आई ने वो दुनिया ने आने ते रोने आए कि मेरिया वाछा खुल वैनी आन माशाल्लाह जी अल्लाह ना बड़ा फजूल है जी बड़ा फजूल है जी मेरे माशाल्लाह जी इतने करोड़ डीजा कद वे चेड़े चेड़े जब होने बंदा आना कि जल मैं ना आका मरो ना तो पता ही मजा तो ताव है ना कि अगे अगे काका जी ने जनादा वह ना चार आदमी चाया तो पिछले पंजे आदमी पट्टी जाइए वह नहीं पहने जी काका जी ने नाल नाल पट्टी वेनी है भाई जी पट्टी समेटी ने चादर को बैठ के उतो जड़ा लो जुकर काका जी बनने ने त्रै तस्में पाए ने इसा भी त्रै तस्में बदे ने जनाजगाज खलते उस्ताद जी एक जनाजा पढ़ा सो अबे ना देख पट्टी ने जनाजा जी ये भी नाल अबे ने वैसी ने जी दो ने जनाजा पढ़ो अगे खड़ो जी
ਇਹ ਜਾ ਕਦੇ ਕਿਸ ਕੀਤਾ ਉਹ ਪੱਟੀ ਉਧਰ ਹੀ ਪਾਈ ਹੈ ਪੱਟੀਆਂ ਹੱਸੀਆਂ ਸੁਣੇ ਇਹ ਜਿਹਾ ਲੰਡੇ ਸੁਣ ਲੈ ਦੋ ਬਰਾਦ ਪੱਟੀਆਂ ਨੱਚੀਆਂ ਸੁਣ ਹੱਸੀਆਂ ਸੁਣ ਨੱਚੀਆਂ ਸੁਣ ਆਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰੋ ਇੱਕ ਦੁਨੀਆਂ ਕੁੱਟੋ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਰੀ ਰਹਿਸਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪੱਟੀ ਉਧਰ ਆਈਏ ਕੰਧਾ ਇੱਥੇ ਆਈ ਬੁਈ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲੱਗੇ ਇਹ ਆਪੇ ਲੜ ਕੇ ਕਿਨ ਥੁਨ ਸੁਜਾਇਆ ਇਹ ਕਿ ਕਿਨ ਭੂਤ ਸੁਜਾਇਆ ਕੋਈ ਜੇਲ੍ਹ ਚ ਪਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਅਦਾਲਤ ਚ ਪਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਥਾਣੇ ਚ ਪਈ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹਸਪਤਾਲ ਚ ਪਈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਲੀਲ ਪਿਓ ਨੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਪਿਰਾ ਪਿਰਾਉ ਨਾ ਤੁਝ ਮੁੜ ਦੁਨੀਆ ਆਸੇ ਮੇਰਾ ਪਿਰਾਉ ਬਣਿਆ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਰਹਿਣੇ ਵਾਲੀ ਇਤਨੀ ਮੁਜ਼ੰਮਤ ਅੱਲਾ ਨੇ ਹਬੀਬ ਕਰਕੇ ਦੁਨੀਆ ਨਹੀਂ ਚਲੇ ਗਏ ਕੁਰਾਨ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਉਲਮਾ ਨੇ ਕਹਾ ਨਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੋ ਨਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੁਸ਼ਮਣ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਚਾਰ ਹਰਫ ਨੇ ਦਾਲ ਸ਼ੀਨ ਮੀਮ ਨੂਨ ਦਾਲ ਦੁਨੀਆ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸ਼ੀਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਮੀਮ ਮਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂਨ ਨਫਸ ਦੁਸ਼ਮਣ ਇਹ ਚਵਨ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਫਿਰਨੇ ਆ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਸ਼ੈਤਾਨ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਮਾਲ ਜਾਇਦਾਦ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੇ ਨਫਸ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਅੱਜ ਦੁਸ਼ਮਣਾ ਪਹਿਚਾਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਅੱਜ ਨਿੱਕਿਆ ਨਿੱਕਿਆ ਗਲਤ ਐਨ ਨਤੀਜਾ ਕੀ ਨੇ ਗੁੱਲਾ ਪਹਿਲੇ ਲੋਕ ਲੜਸੁਣ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਜੇ ਕਰੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਟਾਲੀ ਤੇ ਲੜਾਈ ਲੱਗ ਪਈ ਬੰਨੇ ਤੇ ਟਾਲੀ ਆਈ ਲੋਕ ਕਿੱਟਾ ਤੋਂ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਇੱਟਾਂ ਨੂੰ ਇੱਟ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਇੱਟ ਕਿ ਲਾਈ ਲਓ ਇੱਟ ਕਿਉਂ ਚ ਆਈ ਆ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿਣਾ ਇੱਟਾਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਲੜਨੇ ਪਏ ਇੱਟ ਕਿਉਂ ਚ ਆਈ ਆ ਬੁਲਾ ਕਿਉਂ ਚ ਆਈ ਫਿਰ ਨਤੀਜਾ ਕੀ ਨੇ ਕੁੱਲਾ ਜੀ ਲੜਾਈ ਵੱਧ ਗਈ ਟਾਲੀ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਟਾਲੀ ਤੇ ਲੜਾਈ ਲੱਗੀ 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 ਜੀ ਅਦਾਲਤਾਂ ਚਲੇ ਗਏ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਆ ਕੇ ਜੀ ਜੁੱਬਾ ਪਾ ਕੇ ਬਹਿਵਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਦੋਏ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਣ ਪਿਰਾ ਇੱਕ ਆਖ ਜੀ ਟਾਲੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਆ ਕੇ ਦੁਆ ਆਖੇ ਮੇਰਾ ਆ ਕੇ ਕਰਨਾ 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 ਛੇ ਸਾਲ ਜੱਜ ਵੀ ਰਗੁੜ ਨਾ ਰਹੇ ਸਹੀ ਜਿਸ ਨੇ ਤੁਟਕਾ ਇੰਨਾ ਤੇ ਜੱਜ ਆਖਾ ਫੈਸਲਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅੱਧੀ ਟਾਲੀ ਇੱਕ ਜਾ ਕੇ ਅੱਧੀ ਦੁਆ ਛਾ ਕੇ ਅੱਧੀ ਇੱਕ ਜਾ ਕੇ ਨੇ ਅੱਧਾ ਦੁਆ ਜਾ ਕੇ ਬਸ ਇਹ ਜੋ ਸੀ ਨੇ ਫਿਰ ਜਿਸ ਨੇ ਫਸਨੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਗਿਚੀ ਗਿਚੀ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਅਦਾਲਤਾਂ 'ਚ ਬਹਿਣੇ ਨੇ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋਣੇ ਨੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕਦੇ ਭਰਾਉ ਨਾਲ ਸੁਲਾ ਕਰ ਗਏ ਨਾ ਆਦਾ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿਤੇ ਸੁੱਤੇ ਆ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਨੇ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਮਰਚਾਂ ਪਈਆਂ ਜਾਂ ਚਰਬੀ ਆ ਗਈ ਆ ਪਹਿਲੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆਨੇ ਸਮੁੰਦਾ ਜੀ ਕੋਲ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕੋਲ ਵੈਦਾਂ ਦੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੀ ਨਾ ਮੇਰੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਦੇਵੇ ਤੇ 500-600 ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਣਾ ਉਹ ਵੀ ਨਾ ਮਿਲਸੀ ਥੱਪੁਰ ਅਦਾਲਤਾਂ 'ਚ ਉਹ ਵਕੀਲੇ ਕੋਲ ਵੈਣਾ ਤੇ ਵਕੀਲ ਬੈਠੇ ਕਈਆਂ ਸੇ ਵਕੀਲਾ ਤਾਂ ਪੈਸਾ ਲੋੜੇ ਨਾ ਜੀ ਵਕੀਲਾ ਕਦੇ ਆਖ ਨਾ ਮੈਂ 10 ਆਦਮੀ ਕਤਲ ਕਰਕੇ ਆਈ ਬਾਈ ਲਾ ਵਕੀਲਾ ਸੀ ਮੈਂ ਛੁੜਾ ਸਾਈ ਮੈਂ ਛੁੜਾ ਸਾਈ ਬਹਿ 10 ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲੋੜ ਲਈ ਛੁੜਾ ਸਾਈ ਭਾਵੇਂ ਫਾਂਸੀ ਨਾ ਫੰਦਾ ਲੱਗ ਵਾਂਜੇ ਪਰ ਵਕੀਲ ਫਾਂਸੀ ਨੇ ਫੰਦੇ ਜਗਲਾ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਵਕੀਲਾ ਨਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਮੈਂ ਫੰਦੇ ਜੋ ਤਲੇ ਛੇਕ ਸਾਂ ਜਿਹਦੇ ਫੰਦਾ ਲੱਗਣਾ ਦਾ ਨਾ ਹੁਣ ਡੈਡ ਬਾਡੀ ਬਾਹਰ ਖੜੋ ਸੀ ਜੋ ਲੋਕ ਖੜੋ ਮੇਰਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਮਝ ਆਇਆ ਉਹ ਤਾਂ ਦਾ ਦਾ ਕਾਤਲੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੇ ਕਤਲ ਵਾਲੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕਾਤਲੀ ਅਗਲੇ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਰਾਵਾਂ ਦੇਸੀ ਮਗਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਇਹ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਣਾ ਜਿਸ ਆਦਮੀ ਜੁਰਮ ਕੀਤਾ ਜੁਰਮ ਤੇ ਤੋਬਾ ਕਰ ਗਏ ਨੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗੇ ਨੇ ਅਗਲੇ ਆਦਮੀ ਕੋਲ ਚਲੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣੀ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਇਸ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾ ਇਫਤਿਖਾਰ ਮਨ ਤਵਾਦੋ ਲਿਲਾ ਰਫਾਉਲਾ ਜਿਹੜਾ ਤੱਲੇ ਟੈਪੇ ਉਸਨੇ ਅੱਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਵਧਾਣਾ ਹੁਣ ਤੁਰ ਕੀ ਕਰਾਂ ਜੀ ਤਰੇ ਆਦਮੀ ਬਲਣੇ ਨੇ ਤਰੇ ਵਾਲੇ ਤਿਸਮਰ ਖਾਨ ਹੁਣ ਕਿਸਾ ਮਾਰੇ ਕਿਸ ਆਦਮੀ ਆਦਮੀ ਸਮਝਾਵੇ ਕਿ ਬਈ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰ ਜਿਸ ਕੋਲ ਵਾਂਝ ਉਹ ਆਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਨੇ ਜੀ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਫੈਸਲਾ ਪਾਉਣਾ ਆ ਜਿਰਗੇ ਨੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਰਗੇ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣੇ ਨਾ ਜਿਰਗਾ ਪਾਰਟੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗਿਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤਿਸਮਰ ਖਾਨ ਜਿੜਗੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਆਣੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਸਹੀ ਦੀਨ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੇ ਜਿਰਗੇ ਦੇ ਪਿਓ ਪਿਓ ਬਣ ਸੁਣ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਪਹੁੰਚੇ ਸੁਣ ਜਿਰਗੇ ਕੇ ਫਲਾਣਾ ਮਿਟਾਣਾ ਜਿਰਗੇ ਕਹਿ ਜਾ ਮਿਟਾਣਾ ਦੋ ਪਾਸੋਂ ਵੈਕਸੀਨ ਜੁਣੀ ਸਬਰ ਕਰ ਹੀ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਸੰਗੀ ਇਹ ਤਮਾ ਸਮੋਸੇ ਪਕੌੜੇ ਖੁਲਾਣ ਤੇ ਵੇ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਗੱਲੋ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵੈਕ ਨਾ ਤੂੰ ਬੇ ਗਲਤੀ ਕਰਨਾ ਨਾ ਤੇ ਤੂੰ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੇ ਜਿਸਲੇ ਵੈਕਸੀਨ ਨਾ ਕਦੀ ਤਾਂ ਸੁਲਾਉਣੇ ਤੇ ਵੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਚਾਹਨੇ ਆ ਕਿਸੇ ਹੋਰੀ ਕੰਮੇ ਆਸੇ ਆਇਆ ਉਹ ਫਿਰ ਕਰਨਾ ਕਰਨਾ ਤੇ ਉੱਠਨੇ ਉੱਠਨੇ ਵੇ ਸ਼ਰਤੀ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆਨੇ ਸ਼ਰਤੀ ਲਈ ਵੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਤੇਰੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਬਹੁਣ ਬਸ ਹੁਣ ਚੁੱਪ ਕਰੀ ਬਸ ਉਹ ਗਲਤੀ ਨਾ ਸੁਣ ਤੂੰ ਆਉਂ ਚੁੱਲ ਸੁਣ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰ ਪਰਾੜ ਪਸੁਣ ਸੁਣਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜਿਰਗੇ ਵਾਲੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਬੇ ਗਲੋ ਦੱਸਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਜੋੜ ਪੈਦਾ ਕਰੋਣ ਉਲਮਾ ਲਿਖਾ ਦੋ ਪਿਰਾ ਖਫਨ ਦੋ ਸੱਕੇ ਪਿਰਾ ਖਫਨ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਖਫਨ ਕੂੜ ਮਾਰਨਾ ਲਾਨਤ ਨੇ ਅਲਾ ਲਾਨਤੁਲਾਹ ਅਲਲ ਕਾਜ਼ਬੀਨ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਲਾਨਤ ਹੈ ਕੂੜੇ ਆਦਮੀ ਦੇ ਮਗਰ ਉਹ ਲਮਾ ਲਿਖਾ ਕਿ ਕੂੜ ਕੁਝ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿਹਨ ਜਿੱਦੋਂ ਮਾਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਦੋ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਆਪ ਜੋੜਨਾ ਨੇ ਜੋੜਨਾ ਚਾਹਨੇ ਹੋ ਜੋੜਨਾ ਚਾਹਨੇ ਹੋ ਇੱਕ ਹੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋਲ ਵਾਂਝ ਕੇ ਕੂੜੇ ਨਾ ਉਸਾਂ ਆਖੋ ਕਦੇ ਯਾਰ ਫਲਾਣਾ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਬੜੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨੇ ਆ ਪਿਆ ਦੂਜੇ ਕੋਲ ਵਾਂਝ ਉਸਾਂ ਆਖੋ ਯਾਰ ਕੂੜੇ ਨਾ ਪਾਵੇ ਉਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਸ ਆਖ ਤੇਰਾ ਤਾਂ ਫਲਾਣੀ ਤਾਰੀਫ ਪੇ ਕਰਨੇ ਆ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਜੋੜਨੇ ਸੇ ਕੂੜ ਵੀ ਮਾਰਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਨੇ ਇਹ ਉਲਮਾ ਲਿਖਾ ਸਹੀ ਔਰ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਜਗ੍ਹਾ ਕੂੜ ਪੇ ਮਾਰਨੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਕੂੜ ਮਾਰਨ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਕੂੜ ਅਸੀਂ ਪੇ ਮਾਰਨੇ ਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਬੂਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਇਨ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀਆ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਉਸ ਲੋਕ ਆਇਆ ਜੀ ਕੁਰਾਸਾ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕੂੜੇ ਨੇ ਜੋ ਵੀ ਨਸਵਾਰ ਲਾਲੇ ਪਾਈ ਹੋਣੀ ਤੇ ਕੂੜੇ ਨੇ ਨਿੱਕੇ ਨੇ ਗਏ ਉਹ ਇੱਧਰ ਆਓ ਪੱਪੀ ਕਿੰਨੀ ਹੋਣੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ ਨੇੜੇ ਕਰ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਹੋਣਾ ਤੇ ਦਾਦਾ ਹੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਉਰੇ ਹੋ ਤੇ ਕੱਢਣੀ ਨਸਵਾਰ ਹੋਣੀ ਸੀ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਣਿਆ ਸੀ ਪਰ ਬੱਚਿਆਂ ਸਦਨਾ ਇਹ ਕਜ਼ਾਬ ਨੇ ਵੱਡਾ ਇਹ ਝੂਠਾ ਨੇ ਕਿਉਂ ਝੂਠਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਹਿਬੂਬ ਵੇਖਾ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀਆ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਿਆਂ ਪਰ ਸਦਨੀ ਹੈ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾ ਕਿਉਂ ਸਦਨੀ ਹੈ ਤੇਰਾ ਮਕਸਦ ਕੀ ਵੇ ਕੁਝ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨੀ ਹੈ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਹਿਬੂਬ ਇਸਾਂ ਖਜੂਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨੀ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਅਸਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਹੀ ਤੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਕੁਝ ਨਾ ਦੇਵਿਆਂ
ते कूड़े ने आपे कोल सदियां दे तेरा नां झूठे ने विच लिखा वंजा। अज असी की बकरने निक्की निकी जरी जरी गल है कूड़ कूड़ कूड़। और कोई आदमी दुकानदार है भाई तेरे को कोई नशा के तो नहीं खड़ना ना चीज दे तो फरूट आला खलते या कुछ छलिया पे बेचना या कुछ भी दुकानदार तेरे को कोई नशा ना हटी तो चीज नहीं। अगले साफ साफ आ कुछ कहने आना कुछ भरावा मेरी चीज है मैं भावे 500 नहीं बेचा या 1000 नहीं बेचा तू कहना तो कहने तो जुल। और की करना अगले पहले चीज हूं कट दिया अल्लाह ने कसम मंडी नहीं बेचता 130 रुपए मां पाई नहीं पर तू मेरा संगी तू भी 130 खा एक कदे कुछ आखे ने ना जी ते कुरान की यात्रा के ना मनियो ये हो ही नहीं सकना। सक्का पिरा भी आवे तो उसको भी सफा किनसी ये कह जाओ सकना 130 ना अल्लाह मेरा अब का कजी तो 130 ने किलो आंदे तो मंडी जो 130 ने वेचना तो तेरा वेचने ने फायदा की तो ना मजा आना कि इतनी सकली बर्दाश्त करना नहीं कद 130 ने आके ना तो ये समझो 80 ने किलो आंदे 50 तो उत्ते लासी ने पे करो ना जी। मैं एक आदमी आने आना मैं कि आदमी को गया तो मैं आखो पूरे बाजार चीनी इस रेट से वे तो तू भाई यार मैं सस्ती देना 5 रुपए किलो की गल आना खाड़ यार खाड़ खैर आना मैं तो कहने को 5 रुपए सस्ती बाद जाना कि मैं एक आदमी आना फोन से क्योंकि मैं कॉल बैठा तो मैं आना चीनी खड़ी ना 5 रुपए सस्ती चावला से भी मेरे को आसी चावला से भी मेरे को आसी वे कि तू इंशाल्लाह वो जड़े मिलने ना 130 आए मैं 160 ला देने फिक्र न कर पांच इतों कद बचा के खड़े तो मैं पैदल ना डज मार सा कौन होवे दुकानदार तो इतना चंगा होवे तो किसी आ मुफ ना के जितने नहीं आंदी उतने नहीं आखे गांव जितने नहीं आंदी उतने नहीं चागे तू इतना चंगा आ गया उसे मंडी बाहो जी ने टकरा खाना रहा रोटी चाह जलाना होटल तो खा खा के तो जलाना गोए बर्दाश्त की नहीं जे जिसम से पहने रहे तो के खाना रहा तो ट्रेन तो नींदरा खराब की दी जितने नहीं गांव आंदी उतनी नहीं पता ना वा बुजुर्ग तू तो ए जो हो सकना बड़े मुसलमान भी तो इन्हों को हथियार की वे कुरान चाओ कसमा खाओ। अल्लाह ने महबूब फरमाया ज्यादा कसमा खाने वाला कूड़ा आदमी है कज़्ज़ाब है। अगर ये कसम खा के सौदा बेच के थी सौदा जरूर विकसित मगर उसे बरकत तो ना हो सी ये वैक्य ना करो वो डंगरा रह जाए जिस त्रे मंजिल बिल्डिंग बनाई हो या और जड़े कारोबारी फिर नहीं रहने ते जिस को पूछो इधर तो मौज है जी बनी है कि एक आदमी मां बनना 10 करोड़ रुपए की जगह मैं फलानी जगह की दी है तो मैं उस आना जी मैं तुसा अल्लाह ना फजल बहुत वाडा माँ चला 10 करोड़ की जगह आना उत्ता जी गुजारा पे होना 10 करोड़ वाला भी गुजारा पे आना मेरी तो समझ नहीं बड़ी गुजारा लफज की वे गुजारा 10 करोड़ वाला पहना गुजारा होना खाई भी वहने पी भी वहने याद रखो मुसलमानों मुसलमान बन के रहना बहु मुश्किल ने मुसलमान जड़े बने रहे उन्हें फिर सब कुछ छोड़ना पै गए फिर यारी दोस्ती छोड़नी पैसी ने फिर कार छोड़ना पैसी ने फिर अपने रिश्तेदारों भाई कार्ड करना पैसी ने सहाबा सब कुछ किया ता इस्लाम उन्होंने जिंदगी आया अज असी अन्ना सारे राजी करा कद पूरे महल ने कद कोई जुर्म करना भी है ना मिसाल के तौर पर कोई वहनिया की आदमी जरा ई तो जड़ा मसीतियां ता वलना के पहले सिगरेट चरस ना पीना तो फिर नमाज पढ़ना ई वहां पर हूँ मैं मौली साहब उस नहीं डकना क्यों नहीं डकना इस मसीदी ने टैला लाइया ना जी तो टैला लाइया थोड़े साथ डक सकना मैं इस मसीदी दो पखड़ियां चातियां ना जी बड़ा तीर मारा से पखे चाते ना ये मसीतियां खर्चा चा देना महीने ने उसताजी ने जो भी हजार पा चुन ला खैर कद चरसा ने सिगरेट पी के आना बल्कि पी पा के और भी गुजारे तो कोई गल नहीं हाँ नरमी रखो नरमी रखो। मूसा ने सलाम अल्लाह पाक फिरौन को भेजे ते आख्या नरमी कर मत गल मनव जी हाँ इतने मिसाल नरमी नरमियां देनी मैं आखा नरमी सिर्फ दीना से ड्रामे बाज करना जिसले आनी अपनी जात तो फिर नरमी करना फिर कद तेरी मां तेरे को खबो नहीं मां सीधी गल करनी है ते मत ते 28 ते नक सुजागे ना मुंह सुजियो ना तेरा माले ने कुछ तुदा एक गाल कड्डा तो तू डने सोटे के निकलते खिलाफ आना उत्थे क्यों नरमी नहीं की सिर्फ दीन ड्रामे बाजो नरमियां कर दी तेरे दीन जी नरमी करो नरमी करा नरमी की करो जी की आखो लोकां की आखो निकाह ना करो जी निकाह नहीं लोड़ आई गोले मारो ढोलके बजाओ खदड़े ना चाओ नरमी नरमी करो करो और कड़ा काम जी जंजा भी खड़ो वरी सुइया में आओ निकाह ना करो निकाह मौली साहब पैसे देने पैसे रजिस्ट्रेशन वाले पैसे ना करो निकाह खैर खैर कुड़ी के नो नरमी जी नरमी करो नमाजा आयो काका जी टंगा दुनिया ना अज जड़ा ना पेशी दो पड़ गए नरमी नरमी सही जी हाँ जी ऐसा करके ना आना हाँ नरमी नरमी और किसा आने हो नरमी ये करने आना आने जो जी 4 बजे 2 काका जी पड़ गए समझ आई नहीं मैं हर आदमी आना हूँ साढ़े मुफ्ती साहब गुजुर्ग ने अल्लाह पाक उन्होंने मगफरत फरमाया मुफ्ती ज़रवली खान साहब रहमतुल्लाह वो आने मैं जहाजे बैठे हाँ तो आने के आदमी सामने बैठे हैं तो अखबार भी पढ़ना तो जहाजे कहानी आखी तो मेरे दर भी वैक छोड़ना ताना मैं समझ गया कि कुछ ना कुछ छेड़ छाड़ी कर सी बाद लोगों का मसला होना ना कदम सहन जान के याद रख से तू कर तो सही सवाल उठ तो सही है मुद्दा पैदा कर तेरे को सवाल केड़ा जरा मेरे ते करना चाहना कर तो सही इंशाल्लाह की सवाल कर से
तो वह गल जी मुफ्ती साहब आने मैं बैठे तो आखिर आना उठा मेरे को अस्सलाम वालेकुम तुसना ना की भी जी मुफ्ती साहब लगा मुफ्ती जरव अली खान अच्छा अच्छा मुफ्ती साहब कराची वाले जरव अली खान साहब अच्छा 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 मैं तो सारे बारे बढ़िया गलत अच्छा मुफ्ती साहब एक मसला पूछना समझ आई नहीं जो माँ है कि मुसलमान इंग्लैंड चो फोन किया आना इतने आना ऐ जाके बैंक ने सूद से जगह मिल सकनी ये कह नहीं सकना बैंक ने सूद से पैसे मिलने तो फिर जगह कह नहीं सकना तो कुछ आने जायज तो कुछ ना जायज उन्हें मैं आकर छिकी मंजोस खाली मौलवियों में कार पुल बना के ना करो असा कूड़े ना तो बाद जड़ा ना अपनी मर्जियां करा करो कहते मौली साहब चवानी कुछ जरा दसना ना ये रुपया खोल खाल किताबे को बना के मैं फलाने मुफ्ती साहब को पूछे जो नहीं मुजारबत तबका आया मुजारबत ग्रुप जड़ाया उन्हें भी फतवे शत मुफ्ती को सही लोग चूना ला लू के गए ने हम टूडो ने कितने आ हम कहे पास गए उसने लोग आने मैं आने तेरा दिमाग खराब है तू वा पढ़िया या फलाना मुफ्ती पढ़िया तुदा पता की भी जुम्मे जुमा टहल नहीं आया फलाना मुफ्ती बयाना तो हम मंजो मुफ्ती को कहो फिर ऐसे ही होना मुफ्ती साहब आनंद जी आखिरी गल मुफ्ती साहब आनंद नतीजा ही निकला को मेरे को माना मुफ्ती साहब तुस को एक गल पूछनी है मसला हाँ जी इस सफर दो रकात क्यों पढ़ने तो आना मैं उस आखा अल्लाह ने महबूब दसी है कि सफर कसर करो नमाज अद्धी कर दो फरोज चार हूं तो दो कर दो आना मैं उस आप तरीका समझाना आना मुफ्ती साहब अल्लाह ने रसूल अगर दसे तो कोई वजह तो सी लोग वजह पूछने मां एक फिर पूछा कि अंगुल आऊँ क्यों जाने नमाज आई अच्छा तो अल्लाह इला दे मैं दसी तो फिर तकलीफ हो सी कि अंगुल क्यों जाने फिर आऊँ उन्हें दादा तुम लाओ अंगुल आऊँ क्यों क्यों जाने जी मैं कहना ये क्यों आऊँ कर गिने जी तू भी मक करके ना कर किसी वह ना तू भी वेखवा क्यों नहीं नोट किसी बहो ना वो काके मां मैं पता नहीं मैं नमाज तो बाद चढ़ बैठी हाँ तो मेरे नाल मैं नमाज सलाम फेरा तो मैं आऊँ किया ना सिरे हाथ रखा तो नाल मेरे काका जी बैठे उस भी रख के था तो मैं काका जी क्यों रख रहा कि तुसा तो रखा और पता चाहता नहीं मैं क्यों रखा वो अंगुल क्यों पे चाहिए नहीं पता बस अगले चाहिए तुम भी जा करो तो मुफ्ती साहब उसने आखा कि भाई गल सुन अल्लाह ने महबूब ही काम किए इस आका जी कीता क्यों होया ने उन्हें आका जी सफर थकावट होनी लोग मैंने मुशक्कत वाले सफर होने ऐज हाँ मुफ्ती साहब यही गल मैं तुसा को पूछना चाहना कि जब सफर ने अंदर मुशक्कत आई परेशानी आई वैने घोड़ा थे खचरा थे उठा थे तो मुश्किल सफर होने तह दो रखा था हूँ तो मुफ्ती साहब जहाज आ गए रेल आ गई बस आ गई हूँ तो नमाज पूरी नहीं पढ़नी चाहिए उस तो मुश्किल है हूँ तो मुश्किल ही नहीं रही तो जिस मुश्किल से अल्लाह ने महबूब हुक्म देते तुम मुफ्ती बह के फैसला करो कि चार पूरी पढ़ो खैर मुफ्ती साहब आना मैं उस पर समझाना मैं कोई शरीयत में जरा हुक्म है वह हुक्म है निकाह जरा अल्लाह ने महबूब ने जमाने चाहिए वह सुनो जड़ी मैं शो जी रही हाँ जी बिद तो बदल बदल क्या तान जिसने मैं समझा तो आने समझ पे नहीं मैंने मेरे बहस करना बास मुबासा लगे जहाजे ने जड़ा ना अलार्म जब वज पै रत्ती जड़ा ना बत्ती जहाजे ने कुड़ी बोल पाई जुड़ी अपने अपने बैठ शैट सीधे करो जा टहना ने जहाज क्यों ना त्याना मिस्टर साहब आना हाथ पैर पै गए मुफ्ती साहब दुआ करो जहाज टहना जहाज ये तो शरीयत नहीं मुखालबत की अल्लाह जहाज टहना ही पै गया ही जहाज आना इस्तेफार पड़ा तो अल्लाह की जहाज कोई पंद्रहवीं मिनटा बाद अपने लैवल त आ गया आना मैं हूं कॉल गया मैं आख हूं मेरी गल सुन तू तो आने कि नमाज कसर दो नहीं बजाय चार पढ़ा कि सफर सहूलत आला उसलिए मुश्किल होने और कद घोड़े तो तू तो मैं होव तो टहव तो कोई टंग भजा कोई नक भजा कोई कंध छिल जा तो ज्यादा तू कद टठिया था इस आका पे तो मुफ्ती साहब हड्डिया भी नहीं मिलनिया तो आना मैं आख हूं शरीयत ने मतलब ही वे कि पढ़ो ही नहीं ये सफर की वे मुश्किल है शरीयत ने वे टंग ना लाओ ये मैं आना ना लोगों बाजिया पता ना उसी ने ना फोन करते सुन अल मैं समझना मैं एक आदमी फोन करके मतलब पूछा मैं आखा तो कोई मौली साहब है फसैतियाँ ही फिक्का च क्यों थी फिक्का च क्यों थे फिक्का ने मैं को कितने पढ़ी इस किताब से पता ही नहीं कि फिक्का है की वे फिक्का है की वे कुरान की वे सुनो कि आपके को लाले बन सुन बस किसी मैसेज पढ़ के तक तो बस समझना मैसेज पढ़ के जरा आने न चूवे आके तुर मिली न चूरन तू जरा कट के कोठे तेज आने मैं हकीम बन गया ये हकीम बनने लग पे इन्हें पत्ता शत्ता कुछ भी कख भी नहीं मां एक ही आदमी छेड़ा गुजर खान ने मैं उस आखा मैं कई सवाल कर सही तो कोल जवाब ना उसी है मां तंग ना कर फिर आना तो आना कि जी तुम ये क्यों नहीं पढ़ने हो तू क्यों नहीं पढ़ने हो तो मां आना बह के जी दोस्त सुनता तो बाद ना बोलो ये क्यों पढ़ी ने ये मसला छेड़ देता मैं उस गल समझाइए समझाइए तो नहीं समझे जाई तो हम तुसा भी आख के मैं ना अलहमदुल्ला मां आ गई तो मैं आखा फिर मेरा एक सवाल है मख तू भी आया आख्या मुफ्ती बैठे और मेरी गल सुन क्यों नहीं इंशाला कूड़ी ना कर सकते कुछ भी हदीस नहीं गल ने मैं कभी आया आख्या मैं कितने बजे नहीं कितने चार बजे मैं कहा वो घरेली ने कोल बहने तो पहले जी दुआ पढ़ी नहीं पढ़ के सुना सुना ते नहीं सुना ना तो फिर उसने माँ को पूछ के नहीं जो दुआ नहीं पढ़ना हर कोई ब्याह ना की वे पढ़ गई नहीं बुखारी शरीफ अदीस अल्लाह ने रसूल नहीं कि कहते दुआ ना पढ़ी तो की बनसी आ मैं कहा दुआ आना नहीं मैं कहा तू दुआ पहले सिख क्या पहले तू दुआ आनी नहीं तो तू इतने आने के साथ को लपना रोजाना ही क्यों नहीं करने हो तू क्यों कर रहे हो ही क्यों नहीं पढ़ने हो तो नफुल क्यों
पता जड़े कमे ना नहीं उस कमे ने अंगलियां ना मारो। हां अल्लाह ने महबूब भी फरमाया, अल्लाह ने महबूब भी फरमाया और लिखे अभी है। एक बुजुर्ग फरमाना है कि अल्लाह वाले ने मजलिस से एक आदमी आया कि उसको सब्र कर सवाल जवाब करता हूं, मेरे को सवाल जवाब करे सब्र वैकंस कितना इलम हो जितना मेरे को है उतना मैं दस सही मां नहीं पता तो मैं थोड़ा ही लाला बढ़ना जितना आसी उतना दस्तान है ज्यादा नहीं पता। वह कोई एक आदमी मलुक बाले ने कलेने काले कोल वेला डॉक्टर कोल ते डॉक्टर साहब वेना उस त्रे गोलियां लगी हैं। ए डॉक्टर साहब की भी जी ई निके निके जख्म ने पट्टियां छट्टियां बनाना इतने गोलियां लिखियां चाह के किन गायन तो डॉक्टर साहब उन्हें आना तो हाँ तो गोलियां लगी हैं भाई मेरे को तो टांके ने समान है तो उसने लड़ पे हूं तू डॉक्टर नहीं हो तुझे पता ही नहीं हो टांके नहीं ला सकना नहीं उस आसन सही जी। फिर सैवल अशर भट्ट साहब अजर बड को निकल दो फिर दुई को फिर करना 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 पिंडी लाहौर कराची कदी किसी आखा कि डॉक्टर चंगा नहीं अगे तो दुड़ाई खड़ देन इस नहीं समझ इतनी आना दुई को असं आने जितने मसले असा पता ना दसवें ने आने तो जड़े नहीं पता तो मुफ्ते को पुछो दारुल इफ्ता खुले उत्थे वंजो वे वे उलमा बैठे शेखुल अदीज बैठे उन्होंने को वंजो। बाकी ये गल है कि हर मसल मौली साहब आई कुछ भी दावा जरा दावा करना झूठा ने कि मैं हर चीज पता किसी का कोई नहीं जितना पता वो दसी उतना और जरा दस दिन पे उस तामुल करो। मैं एक आदमी आना वेखो जी तकरीर तो तुम करने पर तारिक जमील साहब ने बयान सुने ने कह जा आना दिल तो मर मराना मैं क्या तारिक जमील साहब आना भेड़ू ना आग दो तू चाहता आना नहीं तो मैं फिर तारिक जमील ने गल पर मनना इबलीस या कूड़े ना ड्रामे पर करना तारिक जमील ने ता पर सुनी ना क्यों कितने मकसद नहीं गल निकल आई ना तारिक जमील साहब उन्होंने मकसद नहीं कर दी थी तो बस तारिक जमील साहब ने कले पिऊँ भी सुना दी माऊँ भी सुना दी सारा तो जिते तारिक जमील साहब टीका ला गया बस फिर तारे ही ना यही बदल जगह मैं जमात आलिया भी सुनाया मैं तारे जमीर साहब की आना आना ही को बदलिया मशरे तो बहर हो गया जी हूँ गल तो ये साड़ी हालात ही बने असी वह मौलवी मंगने जरा साड़ी मनशा के मुताबिक तकरीर करवाजे ओ जी वाहवनिया फाहवनिया भावें मारवाजे भावें असमी जमीन आसमान ने कलाबे मिलाओ पर असा राजी करवाजे साड़िया कुड़ी ने तारीफ करवाजे असा उछालवाजे तो बाद वेखन यार मौली साहब कहे चंगे तो कहे जा मेरे को तकरीर कर गया तो मैं ना आना ना आने वाले मां मिल के ना करो मां पता ना वापसी तो मैं कला वेना मां मिलने वाला कोई नहीं होना अलहमदुल्ला समझ आई ने गल साफ तो मैं ही गल पर सुनाने तुसा कि गल पर करने जी कोई गल सुनाना चाहने जहन चो निकल गई वो इस ऐसे सुनाना चाहते हैं कि कम अज कम मुसलमानों दीन नल असी मजाक ना करा दीन जितना सीखिया इस तो पे गल करने हैं कि दीन अगर नहीं आना उलमा ने कोल वंजो उलमा को सीखो पुछो मगर इस नजरिए इतने बुजुर्ग ही नहीं गल सुनाने वो बुजुर्ग आने कि एक आदमी किसी बुजुर्ग को आया इस ऐसे कि मैं इसको इम्तिहान के इंसान इम्तिहान की इंसान इस ते सवाल कर सा जवाब ना सुन तो मैं उछाल सा ये वेखा ने पता छता कुछ नहीं तो बह के गले ये करने ए जा उस बुजुर्ग आकर जड़ा आदमी जिस मौलवी को इस नीयत ते वैसी उस तनकीद ने निशाना बनाने या उसने उत्ते बेजा सवाल करने से या उसने इम्तिहान किन्ने से इस गल ना खतरा कि अल्लाह पाक इसने ईमान ना सलब करके रोल हाँ इस नजरिए ते वंजो के पूछसा हालात उस्ताजी मेरे प्यू ने इतना आके माऊ ने इतना आके पिराऊ ने इतना आके किस तरीके से मैं इना देवा जिसे पता लगवे सी मैं अदा करने तो फिर मेरे बेशक कुल मा कुल आओ कद तनकीद नहीं होते खाम का और जिस तरह मैं दस ना कि मैं माँ के आदमी फोन किया अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आखिर मान दो तो मैं आखिर जी मैं मानता जी मैं कौन हूँ आखिर मैं फलाने किराए तो मैं बोलना ना पता भी सर आखिर बिल्कुल फारूक हो आखिर कोई बिजी तो नहीं हो मखने जी बिजी नहीं है कोई मसला पूछना मखा माना तुसे एक सवाल है मख दसो जी की सवाल है ये आना मूसा अलैहि सलाम नहीं भेड़ू लगी ना आया कि मूसा अलैहि सलाम नहीं भेड़ू लगी ना आया मैं फिर आपको गल की मैं उस जी गल आखी मैं आगू मेरा भरावा तू मूसा अलैहि सलाम नहीं भेड़ू तेरा की काम है तू मां दस उसने पूछ के करना की में कद मूसा अलैहि सलाम नहीं भेड़ू ना तू तो आना पता लगा तो तू मुसलमान ना उसे ये कड़िया गलन मूसा अलैहि सलाम नहीं भेड़ू ना दस इस चीज ना दसो वो चीज ना हाँ जरा यह जा करे तो फिर मेरे को आए तो मैं फिर उस दसा कि तू मुसलमान भी एवं या नहीं और मैं पूछने जी मुसलमानी ऐसी चीजें छड़ दो तो आनियां जा नहीं आनियां फजूल कम जो निकलो मेरे पिराओ सही दीन ते आने की कोशिश करो इे कुरान ना पैगाम ने इे अल्लाह रसूल ना पैगाम ने कुरान ते अमुल इसियां आने हदीस ते अमुल इसियां आने अगर इस ते अमुल करके तो ने दुनिया की जिंदगी भी चंगी आखिरत की जिंदगी भी चंगी ते अगर इस तो हट के अपनी मनशे से जो लोग पर चलने ए जा चलो तो सारी जिंदगी ख्वार जलील परेशान ते ऐलान होने रसूल फलाना मर गई फलाना मर गई फलाना मर गई तो फिर कबूर अकल्ला अकल्ला वेना नाल वेने वाला कुछ न उसी ने ते इस तो बेहतर है कि कल मौत आवे ते कबूर मेरे नाल बड़ा बुरा मसला बनवाजे बुरा हाल होवे और हशुर खलते हुआ सिर नदामुद न तले होए होवे न पुत्र कम आवे न यार कम आवे ला यसलु हमीमन हमीमा होवे हाँ संगी संगनी न सवाल करे यो बस सर उन्हें कि दुनिया वेखे ते काम कि दुनिया न आवन ते फिर कुरान आके यौम यफिर उलमारु मिन अकी व उम्मी व अबी व सारा कुरान पे आना हो गई पुत्र को माऊ को भेणू को तेऊ को यारा संघिया को नस नहीं पाया
उत्थे मुंह छुपा के फेरे माऊ को भैणा भरावान को किसी नेकी दे ना सके किसी को कह ना सके परेशानी ने आलू में खलते होवे तो फरिश्ते आके गिची गिची मारूनी हाँ तो उस फिर रोवे तो मुंह बढ़ावे तो अखियां कट दे आके खैर है मेरा वो आने ना लोग आसो ना ये चट्टे वाला तो तरस करो तो फिर फरिश्ते भी अगू आसो कि जैसे अल्लाह रसूल ने गलत पहुंचनी चट्टे वाला लो तो उस तुम भी ताश नहीं छोड़ने ने हाँ उस भी आने लिडर खेडने शगल है शगल और शगल तेरा कटना मैं अगे आओ समझ आइए ना फिर उस पता लग सके शगल कैसा आने और तो किसी आना ताजी मैं तो खेडना नहीं है खाली वन के मैच वेखना मैच की करना वेखना आना शोगल जो ना जागता ना शोगल शोगल मैं कुकुर लड़ाना नहीं है ना उस्ताजी कुकुर ने शोगल वेखना मैं कुत्ते नहीं लड़ाना कुत्ते ने शोगल वेखना तो तू कुत्ते लड़ा या ना लड़ा कुकुर लड़ा या ना लड़ा बटेरे हथे नाप या ना नाप अगर किसी ऐसे फैला पर वेखना जिकरो कुत्ते लड़ाने वाले खोते लड़ाने वाले या कुकुर लड़ाने वाले बटेरे लड़ाने वाले जड़िया चीजा लड़ाने पर लोग जालम इना जालम आखो जालम इस जालम जड़े काम पे करने इन्होंने नाल तू भी शरीक होया तो तू भी पूरा पूरा जालम है तू भी इन्होंने पिरावे हाँ समझ आइया ये नहीं कि खाली शोगल पे बहना शोगल किस चीज के नाम है शोगल कुरान नाल क्यों नहीं किया कदे आखाई कि मौली साहब शोगल तो कुरान ना कारी पे कुरान पढ़ ला इतने कदे जरी जे लंबी सूरत ताजी करना तो पिछो एक खांगू ग्रुप नहीं एक खांगू वायरस आई एक खांगू वायरस बदा ना सारे डड्डू पे पिछो बोल लेन इन्हें डड्डुआ पिछो पां पां इन्होंने नहीं मुकना इना खंग लगी है मैं कि उस्तादियां का ना मेरी मसीदी बहु खंगा करें मैं आका एमिन ऑल नहीं बोतल आन के रख नुमाजो तो पहले प्रता कर रहे डंगरा गोड़ एक एक चम्मच पिला ने इनशाला मैं आका अपनी लैंड त्या सुन मैं आको जैसे एमिन ऑल नशा चढ़ सी ना खंग शंग आप खंग आप मसीदी कर लेन मां कि दुई मौली साहब आका मैं आका या कद एजा रोकने कद एजा नहीं रोकने तो मैं आका दुआ ही काम करके मैं आका वछिया जो नहीं छिके जे पानो ने मैं आका छिके के नाल सारे ने मुंह ते चाड़ देवा करो नमाजो तो पहले पहले सारे छिके चाड़ दो एवें पखा का खा मखा पर कर रहे मसीती ने एक दो दी हुण मैं कोई काका जरूरी तो मां नहीं आना पता नहीं खबर ना हो ई तो मजबूरी च बैठे हो सुन मैं को तले नहीं बैठ सकने मजबूरी वखरी है उलमा लिखा कोई माजूर है कुर्सी ते बैठ के नमाज पढ़ सकना ठीक ठाक है जान बुझ के बार वेकू तो पट्टिया ने रंबे माणी माणी 18 किलो ने चाय ने पट्टिया गोडी वेने इतों वाजो तो वह तू मस्की ने बाद टुर के वैसा टांगा सीधिया करना तो मसीदी तेरी टांगा डिंगिया हुई मसीदी जासन तो वह बह के तो वह आस्ता आस्ता दसों जुड़ी वाक्य मैं बीमार हाँ उलमा लिखा जरा मसीतियां आया नमाज में पढ़ना उलमा लिखा ने दारू लूम कराची चो एडियो चो उलमा फतवा छाया कुर्सी तो नमाज ने काम पढ़ गए उलमा लिखा जरा कुर्सी ने उत्ते बह के नमाज अपना जमीन से बह के सजदा करने से कादुर पढ़ सकना वो कुर्सी से बहना उसकी नमाज सही नहीं उस जमीन से बह के पढ़नी चाहिए चाहे टंगा लेने पास करनी पैनिया कर गए इसकी इजाजत है मगर जान बुझ के भाई कुर्सी से बहना खा मखा बाद लोग जब बनाता मैं कि मसीतियां गया तो दुर वेखा को 15 कुर्सियां 15 के दुर लगियां तो मैं उन्हें आखा मैं आखा ई क्यों जी मैं आखो सकना साढ़े इस्तकबाल अके जी लोग माजूर हूं तो इतने जरा तकरीबन आना उमा मौली साहब आना कि चार एक आदमी बचकार खलते होने सीधे तीर हो गए तो बाकी आना कुर्सी ग्रुप उतो इतें तक इतो इतें तक मैं उस आखा तू अजा घर इन्हों को कुर्सी ने साने ना कई तरीका ही मैं आखो जुम्मे जाके यार मेरी भी टंगा तुझे मेरे से 100 फाणो अगे मैं आखा तू सोफे लैटर वकार से पिछले ना लटा दे वकार नवी एक नमाज मैं आखा यह चक्कर से देना को गैरों ताजिया नहीं थी मैं अपनी मसीदी वेखी अलहमदुल्ला के अड्डा आन के बेहन जुन एक दूआ त्रीआ मैं वेखा रोजाना बदी वेने एक आना यार कितों कुर्सी आंदी है एक दो कुर्सी और आ गई अड्डा कुर्सियां मैं पता कर अलहमदुल्ला नेट से मां गिराने लोग भी बहने नहीं कि कुछ छुप के गाल करना मैं आखिर वेखा देखते आने जुम्मे ने अलहमदुल्ला कुर्सी आई छित्रोल हो वेखा दीगरी दो कुर्सियां ले रहे कहते बाकी खलते हैं तो पता ही लगा कि इन्होंने टंगा शंगा सीधियां पर नमाजन हर पास ना सहूलत इन्होंने वास्ते च होवे ना कदे लोगों ने जिन्होंने टंगा दुनिया या जाने को बीमार बने या नहीं भी इन्हें आने ना एक दासी नमाज पढ़ने ना मूड नहीं मसीती या इमाम चंगा नहीं लगना इमाम ने जरा टंगा छिकना तो कदे चंगा भी लगना तो नमाज अपने डंगर की वजह तो छोड़ दी थी मसीदी आके थी नमाज हो गई एक दासी मैंने असा नहीं बताया जी आखे सरदार उरी प्याने तो मैं गलती की थी नमाज पढ़ा छुड़ी टाइम तो मैं पता नहीं तो 5 मिनट तो चौधरी साहब इंतजार करके ना कदे तुसी दसो आ फोन करो मैं करे आ रहे वहां उत्ते नमाज पढ़ा छुड़ा तुसी हुक्म दा करो असी खादम करे आ रहे सा तुसन नमाज पढ़ाना ये आज ए जा दीन चाने के मौली साहब साडे बूई ते आवे दाणे से साडे बूई ते आवे समझ आई ने खत्म होए तो साडे बूई ते इन्हां नी मेहनत हुण खत्मे कुरान है ते मल्लिया ने दसना पैना एक ही काका जी ने काका जी की करा दुई काका जी ने त्री काका जी 15 काका जी जम होने उस्ताद जी साड़ी तो सलाह ही ने चने वाले चावल पकने चाहिए पर दो देगा तो ज्यादा ना हो बस उस्ताद जी हम सही है जी और उस्ताद जी पता मैं की करा 15 मिल के तो उस्ताद जी कहते आना ना कि काका जी तुमने पुत्र ने विजा होया तो दो मजिया कोई ने उस वे पैसे कितों आ गए समझ आई ने या उस्ताद जी चुनना कि तेरे पुत्र ने विजा आया तो राति जला ना फलाना बदमाश खदड़ सद आई तो उस इतने 1000 रुपये उठाए ने तो फिर आना गल सुनो मैं कमेडियन है ये उस्ताद जी कोई बदल जगह ने
करो मशर करो तो कद और कुछ नहीं होता ना तो कोई इल्जाम शिल्जाम ला के तो मसीदी जो ही कट जाओ। फिर उस्ताद जी इल्जाम ला तुने ई तबका जिस जगह ई मसीदी एजिया कमेटियां ने मौजूद ने जिन्हें दाड़ियां मुनियां जड़े नमाजा ने राय ते नहीं ते मसीदी ने टेव बने लाले बने मसीदी ने जिम्मेदारियां उन्हें असा चाहतियां उलमा को पुछ करो इन्हें नहीं पता तो मैं दस रहे पुछो उलमा को दार इफ्ता फतवा पेजो लिखाओ कि भाई मसीदी ने कमेटी कैसे लोग होने चाहिए किस आदमी है मसीदी ने कमेटी का जिम्मेदार आज मसीदी ने कमेटी ए जे जिसले ए जे लोका असी कमेटी तो फिर वह गुरब अमीर हो सग वजीर हो मूशरा दी वाह कुनत ई चुनी अरकान दौलत मुल्क रा दी वाह वीरा कुनत फिर ए जे जिसले लोग आवे सुनना समझ आई तो फिर तुम्बाशाही तुम्बाश होती फिर मौली साहब ने भी खैर नहीं जड़े मौली साहब तकरीर की उन्होंने मनशनी मुताबो तो फिर तो उस्ताद जी ने वाह वाह अगू पुछे जरा चाह तो प्यालियां तो रोटियां तो सब कुछ होती तो कद एक बारी मनशनी खिलाफ हुई तो कमेटी फैसला करके अभी उस्ताद जी अच्छी गल ना तुम बुढ़े हो गए तुम्हें नहीं लौटनी असा जवान इमाम लौटे समझ आई ने फिर उस्ताद जी छुट्टी दो तो नसा दो कि हर पास बने बड़े गलती साड़ी अपनी है कि उलमा मस्जिदियों में इमाम बन के रहूँ तो कभी मसला नहीं होने उलमा गुलाम बन गए गुलाम गुलाम क्यों बने पैसा फलाना पे देना फलाना ताउन करना फलाना कपड़े ने जोड़ा देना फलाने दूध भेज दे दिया फलाने सब्जी भेज दी थी मारो ठोकर सारी चीजा तेरा रब रखा जिस रब बे दीना दित्या तो दीनदार आना देसी सजदा करने आना देसी अल्लाह के चौक ते अल्लाह को मांग। हाँ कद मसीदी ना कोई मुसलमान तावन करके जिताना नहीं जिताने वाला उलमा लिखा कि जरा आदमी और हदीस जाना अल्लाह रसूल फरमाया जरा किसी ना तावन करना ना इमाम साहब नाल कद कोई चीज चाह देना पैसा चाह देना खाने की चीज चाह देना अगर बाद जितानस या किसी को चीज दे के आना मेरी चीज मोड़ अल्लाह ने महबूब फरमाई ए जाइए जिक्रो कुत्ता उल्टी करके चटके ने कुत्ता उल्टी करके चटके ने ई ए जाइए और लोग पांच दा कि मौली साहब चाह दे सुन फिर ढोलकी पा के पूरे ग्रां फिर लगे कि उस्ताद जी मैं बड़ा ताउन करना बहुत गरीब है उस्ताद जी गरीब नहीं है तू गरीब है क्या मुझे तले तू मुजरिम सब खलते उसे हिसाब देने से मौली साहब तो पहले ही पाक होए उसको तो है ही भी कुछ नहीं तो क्या मुझे तले भी अल्लाह पाक आदि चल तेरे को है कि तू तो मसीदी पुराने टुकड़े जिंदगी गुजारने तू तो फलाने पांच पांच हजार है तू तो फलाना भी त्री चाली के नहीं तो तू पांच ही गुजारना जुल तेरा तो वैसे नहीं ये जड़े खलते हो सुन कतारा हाँ चंगे पास पैसा लगा हुआ खरे पासे पैसा लाया हुआ है वो पैसे ना हिसाब अल्लाह चाहती नहीं चंगे पासे मगर चंगे पासे लाने से पैसा भी चंगा होना जरूरी ने चंगे पासे लगसी ने ता पैसा ते चंगा पैसा होसी ने था अगर मंदा पैसा ने ते चंगे पासे ला दो तो वह भी फिर चंगे च ना गिणो पैसा भी साफ होवे सोना होवे सुथरा होवे मौली हजरात आ जाओ तो उसका भी साफ सुथरा पैसा जाओ यही ना हो कि भाई रेत क्या जड़ा माल उस्ताद जी तेरे ते जकात लगनी है तेरे ते जकात तो उस्ताद जी भी हाँ जी लगनी है जी समझ आई नहीं क्यों मेरे को निकलने 1500 रुपए निकलने 1200 तो तीन चाहता तो 300 तू जागे तेरे से जकात लगनी है फिर बाद जड़ा ना ढोलगी उस्ताद जी से जकात यानी ये दस लाख मैल कुछ है ना उस्ताद जी अकदार है समझ आई नहीं वैसे उस्ताद जी कुछ अजय नहीं करना क्योंकि 500 1000 ये और खत्म कुरान हो जिस उस्ताद पढ़ाया मैंने इन्होंने रिश्तेदार या माल्या उठो ना जी और खत्म होना आज मैं सुबह खत्म से बयान कर गया हूँ निके जा जड़ा जाको जिस सूरत पढ़िया ना एक आना ही तो 100 दूआ आना ही तो 500 दूआ आना ही तो 500 मैं कॉल बैठे मैं क्या आखा मैं मेरा की कसूर है मैं भी तो बयान किया ना मां भी कुछ चाह दो मां भी कोई 1500 चाह दो इन्हें पे देने वो क्यों पे देने ई वजह ई वे कि उन्हें पता कि आज 100 180 देसा ते कल मेरे पुत्र ने खत्म होती तो 560 मुड़सी हाँ ई चक्कर पिछे ई चक्कर ना हो रुपया कुछ किसी आ नहीं देना ने एक रुपड़ी कुछ किसी आ नहीं देना हूँ जनानियां जिसल खड़नियां ना किसी ने कार विया होना तो मरदिया नहीं 500 दे 300 दे वो गरीब ने बच्चा कट के देना उसानी डर नहीं ना साड़ी मिनी ने विया अभी तो नेड़े ही है ना तो तुम पता नहीं साढ़ा पता से भी तो पुत्रियां विया ना टेंशन ना लाभ वो वेनी है अगलिया देनी है तो जी त्रिमुत होनी ना जिसने त्यू ने पुत्र ने विया होना ने वो त्रिमते की करनी उस तड़े जरा ना दो जो बैली बुनैन पानियां क्योंकि कि जो भी तो पैसे आने भी नहीं तो जो भी होने भी नहीं उदो जो बैली बुनैन पा के तो कूड़े ना मिलने ने पाने तो भैन आई हो बहन नहीं आई हो बहन पैसे दे बहन आई हो तो बहन काट के 500 ने तले तले चाह देनी है वो कहानी अखी तो वेकिन नहीं है कि मां 500 मिल गया खैर और 500 चाहता तो मरद आनी टेंशन ना बाजार मुड़सी ना मोड़ा तो फिर तू तमाशा वेखी समझ आई ने अज कद मेरी त्यूआ डेन और सेट पर कुछ देना तो कल मैं मोड़ सा अज मैं सुबह नहीं रोटी खा दी है कल मैं मोड़ सा इही गुनाह ने इही सा गुनाह ने गुनाह नाल कुछ सिर नहीं तो सिंह नहीं गुनारे काम उन रियाज किसी ने दिखावे आसे नाम नमूदा से लालचा से मेरे इस बच्चे अली मुआविया ना खत्म है कुरान ना खत्म है मैं सारे उधर ही आके मैं आका 1000 दया उस 500 दया उस
6000 दो या 50000 दो, मैं रोपड़ी भी नहीं मोलन लगा रहे। समझ आई ने? कदे कोई देना तो देवे, नहीं देना तो मेरा पुत्र भुखा पै नहीं मारा देना जी भुखे हाँ। दसो तई ने देने रखियो, कुछ ताजी ने पुत्र देता 1000 ते कल हो सकना साढ़े पुत्र ने खत्म दे 1000 मोड़ सी। थानवी साहब लिखा यही न्योता यही रिश्वत ने एक ही दुनिया लेना इस रस्म तो हट के बोला मां तावन करो ना जी। किसी डकने ओला करे ना बच्चे 1000 कोई 500 दे दिया अपना रिश्तेदार तो उस्ताद जी मेरे कहे उस्ताद को मेरे पुत्र ये पढ़ा मेरे पढ़ाए पढ़ा मेरे पुत्रे पढ़ा फलाने को उस्ताद जी और कुछ नहीं हो सका। हाँ ना 5000 10000 अलहमदुल्ला उस्ताद जी ने दिल भी ठंड हो सी कि वाक्य मैं राती थे जाके पढ़ाया कोई मेहनत कीतिया कोई सीनी त्री से पारे उतारे समझ आए। ये नहीं कि उस्ताद जी ने सब तो वा तावन ही वे के अद्धा किलो ना जला ना गुलाब जामुन ना डबी जानते सुन ते नाल एक चिट्टा जोड़ा उस्ताद जी ने मत्थे लाते सुन। उस्ताद जी ने कार चिट्टे जोड़े जोड़े नू गरीब कितने पासी हो छोड़ो उस नौ को पैसे चाहते हो नगोत नौ ऐसा काम क्यों नहीं करने हो जोड़ा आसी 800 ना ते नको देना 1000-1500 से मुश्किल ऐजा करो ऐजा ऐजा मैं आके मेरा ऐजा करो ला मारल मोहब्बत इसी चीज का इजहार है। ये मौको ना असी फजूल हूं जिन्हें खत्म जिन्होंने बचना उन्हें देगा पकाइया उसने जरूर चावल तो सौ नहीं खुलास होन देख एक 8000 रुपए नहीं पकनी है गोश्ते वाली आठ नहीं देख 5 देगा 6 देगा पका छुट सी मगर उस्ताद जी 1000-2000 देने से बड़ा मसला ये जाई नहीं कि जिक्र ने कहा मुली साहब ने कहा पढ़ाना ना तो पटाखे आते हो सुने 25000 ने 30000 ने वह बाहर निकल के हिंदुआ नहीं मजूसिया नहीं रस्म पूरी कर सुन सारा चाह मठाई उत्ते 1000 रुपये ला चुड़ दोन तो उस्ताद जी नेड़े वन क्या वास्ता उस्ताद जी कितने कोई कहने सो तो उस्ताद जी कहते आका 1000 उस साढ़े किराया वाले तो 500 के ना दे तो उसने रेट बदया 1000 रुपये उस्ताद जी ऐसे निकलना नहीं। मैं ना आका गिराया लिया भी मैं आके जड़ा आन के कॉल पहचना तो उसने आखना कद कोई पूछे उस्ताद जी कितने पैसे ने फिर आवाज ज्यादा मां नहीं लौड़ कितने कुछ देगा कल पकाने ना इरादा ने वो जी ऐसी ज्यादा नहीं 10 पका सा एक ही देगा रे मां जा दे एक ही जगह ने मां जा दे अल्लाह तेरा भला करे 8000 चाहता तो जो उस्ताद जी ने निकाह था टिकाने ते ऐसी ने समझ आई नहीं। अल्लाह पाक मां ते तुसा जड़िया गल्ला की ते अमल करनी तौफीक देवे व मा अलैना इल्ला अल बला दुरूद पाक बल अल्लाह सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम व सल्ली अलैहि अल्लाहुम लक अल हमदु कमा अंता आलु व सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद कमा अंता आलु व फल बिना मा अंता आलु इन कालु तक्वा व अलुल मगफिरा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल हासिरीन रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना وترحمنا لنكونن من الحاسرين اللهم وفقني لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك يا من لا تراه العيون ولا تحالط الذنون ولا يصفه الواصفون ولا تغير الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم مثاقيل الجبال ومقاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في كاري ولا جبل ما في واري ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا بارشا سے بھی دعا کر کے نجی سارے اللهم صل على سيدنا محمد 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 اللهم صل على وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين آمين